أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم إن شاء الله آج ہم 22واں پارا اس کے جو اہم اہم مضامین ہیں ان ان شاء اللہ ہم پڑھیں گے 22واں پارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کو ذکر کیا ہے سورہ سبا ہے قوم سبا کے حوالے سے اور سورہ فاطر ہے اور آخر میں سورہ یاسین کا اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہے ہیں سورہ احزاب جو ہے اس کا بہت بڑا حصہ وہ 22واں پارے کے شروع میں ہے ابتدا تو 21واں پارے کے آخری پاؤ سے ہوتی ہے اور بہت بڑا حصہ اور بہت اہم واقعات وہ اللہ تعالیٰ نے 22واں پارے میں ذکر کیے ہیں تو انشاءاللہ وہ بھی میں ذکر کر دیتا ہوں اور جو غزوہ خندق کا واقعہ ہے اس میں چونکہ بہت سارے چیزیں بہت سارے اہم واقعات ہیں وہ غزوہ خندق کے حوالے سے جو بنیادی چیزیں ہیں وہ بھی میں ذکر کر دیتا ہوں اور آج فتح مکہ بھی ہے 20 رمضان المبارک مکہ کے فتح ہونے کا دن ہے اور 20 رمضان یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا اس سے اسلامی سیاست اسلامی نظام اسلامی ریاست اور اسلام بالکل ہی بدل گیا اور نکھر کے چودھویں کے چاند کی طرح اور چمکتے سورج کی طرح لوگوں کے سامنے آیا تو اسے ذکر کرنا بھی بڑا ضروری ہے کہ فتح مکہ کے موقع کے اوپر 20 رمضان کو کیا کیا ہوا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین متین اللہ تعالیٰ نے کیسے پورے عالم کے اندر پھیلایا یہ چیز انشاءاللہ آج ہم ذکر کریں گے اب شروع کرتے ہیں غزوہ خندق سے اور غزوہ احزاب سورہ احزاب کو سورہ احزاب کیوں کہا جاتا ہے احزاب یہ جمع ہے حزب کی اور حزب کہا جاتا ہے پارٹیوں کو جماعتوں کو
کہ اس غزوہ میں کفار کی مختلف جماعتیں، مختلف پارٹیاں متحد ہو کر وہ مدینہ منورہ پر مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے جمع ہوئی تھی، اسی وجہ سے اس کا نام غزوہ احزاب، سورۃ الاحزاب رکھ دیا گیا۔ احزاب کے بہت ساری جماعتیں، بہت ساری پارٹیاں وہ جمع ہو کر مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے وہ اکٹھی ہو گئی ہیں، اس اکٹھے ہونے کو اور بہت سارے گروپوں کو عربی زبان میں احزاب کہا جاتا ہے، اس وجہ سے اس سورت کا نام بھی اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب رکھا۔ اس کو خندق بھی کہا جاتا ہے، واقعہ خندق کے حوالے سے کہ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں نے جو خندق کھودی تھی اور کافروں کے حملوں سے بچنے کے لیے حضرت سلمان فارسی کے مشورے پہ جو خندق کھودی تھی، اس مناسبت سے اس کو خندق بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی ابتدا کیسے ہوئی؟ یہود کے دو بڑے قبیلے تھے، قبیلہ بنو نظیر اور قبیلہ بنو وائل، ان کے تقریباً 20 آدمی جو رسول اللہ اور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں سے بڑی سخت نفرت رکھتے تھے، بڑی سخت عداوت تھی۔ یہ مکہ مکرمہ پہنچے اور قریشی سرداروں سے ملاقات کر کے ان کو مسلمانوں سے جنگ کے لیے آمادہ کیا۔ قریشی سردار سمجھتے تھے کہ جس طرح مسلمان ہماری بت پرستی کو کفر کہتے ہیں اور ہماری مذہب کو برا سمجھتے ہیں، یہودیوں کا بھی یہی خیال ہے کہ یہ بت پرست قسم کے لوگ ہیں، تو ان سے اتفاق کیسے کیا جا سکتا ہے؟ یہود آ کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے خلاف لڑتے ہیں، حالانکہ یہود تو خود وہ اہل کتاب ہیں، مسلمان بھی اہل کتاب ہیں، تو کہیں یہود ہمیں دھوکہ نہ دیں۔ اس وجہ سے پہلے تو انہوں نے ان کی بات نہیں مانی، تو پھر عیسائیوں نے ان سے یہ سوال کیا، مشرکین نے، اچھا تم یہ بتاؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اچھا ہے یا ہمارا دین اچھا ہے؟ اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ تو اہل کتاب ہیں، یہ بتائیں کہ کون بہتر ہے، ہمارا دین یا محمد کا دین؟ تو ان یہودیوں نے اپنے علم و عمل کے خلاف بات کی، اس لیے کہ ان کے پاس بھی علم تھا، آسمانی کتاب میں تھا کہ اللہ کا دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین یہی اصل دین ہے، کفار تو بت پرست ہیں، آگ کے پجاری ہیں، ان کا دین کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ لیکن یہ ہے جس کو اللہ قرآن میں کہتے ہیں کہ اپنے دین کو چند ٹکوں کے عوض بیچ دیا کرتے تھے، اپنے دین کو اپنے مفادات کی خاطر بیچ دیا کرتے تھے، اپنے دین کو اپنی سیاست کی نظر کر دیا کرتے تھے۔ یہ یہودیوں نے کیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جب مشرکین مکہ نے سوال کیا کہ بتاؤ ہمارا دین اچھا ہے کہ محمد کا، اب ان کا تو دین ہی کوئی نہیں تھا، یہ تو بت پرستی ہی بت پرستی تھی، شرک ہی شرک تھا، ان کے پاس دین کہاں سے آ گیا؟ تو یہ کہنے لگے کہ تمہارا دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے اچھا ہے، تم جو کئی بتوں کی پوجا کرتے ہو وہ تمہارے کام آتے ہیں، یہ محمد کے دین سے اچھا ہے۔ اس پر یہ لوگ کچھ مطمئن ہوئے، مگر اس پر بھی یہ مطمئن نہ ہوئے کہ ہم جا کر مسلمانوں سے لڑیں۔ یہ کہنے لگے اچھا 50 قریشی سرداروں کو مسجد حرام میں جمع کرو، اور مسجد حرام میں جمع کرو پھر ہم بات مانیں گے۔ چنانچہ 50 قریشی سردار مسجد حرام میں جا کر بیت اللہ کی دیواروں سے سینے لگا کر اللہ کے سامنے یہ وعدہ کریں کہ ہم میں سے جب تک ایک آدمی بھی زندہ رہے گا ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ کرتے رہیں گے۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ کا حلم دیکھیں اور اللہ کا آپ عجوبہ دیکھیں، قدرت کا۔ ہم کہتے ہیں نا بسا اوقات کہ اللہ کو کیوں نہیں چرس آ رہا، حالات کہاں تک پہنچ چکے ہیں، ظالموں نے، کافروں نے مسلمانوں کو کتنا ستانا شروع کر دیا ہے، اللہ رحم کیوں نہیں کر رہے؟ کرتے ہیں نا یہ بات، ہم عام طور پہ مسلمان کہہ دیتے ہیں کہ اللہ کب رحم کھائیں گے، اللہ کو کب ترس آئے گا کہ کافروں نے مسلمانوں کو کہاں تک پہنچا دیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر اللہ کے لاڈلے نبی چند مسلمانوں کے خلاف کافر کیا کہہ رہے ہیں، اور اللہ کا حلم اور بردباری دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں۔ اللہ کے گھر میں، اللہ کے گھر کے ساتھ بیت اللہ سے چمٹ کر اللہ کے دشمن اللہ کے نبی کے خلاف جنگ کرنے کا معاہدہ کر رہے ہیں، اور مطمئن ہو کر جنگ کے لیے تیاریاں شروع کر دیتے ہیں۔
लेकिन अल्लाह ताला का हिल्म और अल्लाह की बुर्दबारी का अजीब मंज़र है कि अल्लाह उनको अपने घर में भी नहीं पकड़ रहा। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे किसी माँ के साथ कोई आदमी चिमटे और माँ से कहे कि तू मेरे लिए दुआ कर, मैं तेरे बच्चों को कत्ल कर दूँ, तू मेरे लिए दुआ कर, मेरी कामयाबी के लिए मैं तेरे बच्चों को मारने जा रहा हूँ, तेरे बच्चों को कत्ल करने जा रहा हूँ, तू मेरी कामयाबी की दुआ कर। ये बिल्कुल कौन सी माँ है जो ऐसा करेगी? तो ये यहूद और मुशरिकीन मक्का अल्लाह के घर में अल्लाह के ही नबी को कत्ल करने के लिए जमा हो रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला कुछ नहीं कह रहा, अल्लाह ताला उन्हें मोहलत दे रहे हैं, अल्लाह ताला उन्हें ढील दे रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला का आप हिल्म देखें कि अल्लाह ताला दुनिया का निज़ाम ही ऐसे चलाता है। अल्लाह ताला ने दुनिया का निज़ाम इंसानों के हवाले किया हुआ है कि अपने निज़ाम से, अपने एतबार से ये इस कायनात का निज़ाम चलाते हैं। तो बहरहाल ये यहूदी कुरैश मक्का के साथ माहिदा करने के बाद अरब के एक और बड़े जंगजू कबीला गितफान के पास पहुँचे और उनको जाकर बतलाया कि हम कुरैश मक्का इस बात पर मुत्तफिक हो चुके हैं कि इस नए दीन और नए नबी को ख़त्म करना है, आप भी हमारे साथ माहिदा करें। और इन्होंने रिश्वत भी दी कि खैबर में जिस कदर खजूर एक साल के अंदर पैदा होगी हम सारी की सारी खजूर आपको दे देंगे। चुनाचे इस तरह कर कर के ये कबीले अपने साथ मिलाते गए और अबू सुफियान अपनी क़ियादत में 12,000 से 15,000 लोगों को लेकर मुसलमानों को ख़त्म करने के लिए, हमेशा हमेशा से दुनिया से मिटाने के लिए निकल आया। ग़ज़वा बदर में आप देखें मदीना मुनव्वरा पर यह सबसे बड़ा हमला होने वाला है। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के मुकाबिल 1,000 का लश्कर था, ग़ज़वा अहद में 3,000 का था और इस दफ़ा 12 से 15,000 का लश्कर था, 12 से 15,000 का लश्कर। और इधर मुसलमानों के क्या सूरत हाल थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस मुहाज की हरकत का पता चला कि ये हमारे ख़िलाफ़ लड़ने के लिए आ रहे हैं, तो आप अलैहिस्सलाम की ज़ुबान पर ये कलमा था, हसबुनल्लाहु व नियमल वकील, हसबुनल्लाहु व नियमल वकील, यानी अल्लाह हमें काफ़ी और हमारा कारसाज़ है। एक वजीफ़ा भी है ये पूरा, हसबुनल्लाहु व नियमल वकील। जब हालात इंसान के बस से बाहर हो जाएँ और उसको ख़तरा हो तो इंसान इसका विरत करे कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मौके पर इसका विरत कर रहे हैं कि हसबुनल्लाहु व नियमल वकील, अल्लाह हमें काफ़ी और हमारा कारसाज है। इसके बाद महाजरीन और अनसार को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमा किया और आप अलैहिस्सलाम से मशवरे करने लगे। इसके बाद काफिरों के हमले से बचने के लिए आप अलैहिस्सलाम मशवरे, देख मशवरा करना सुन्नत नबवी है, हालांकि आप अलैहिस्सलाम को नहीं चाहिए था या बनता नहीं था कि अल्लाह का नबी जिनको अल्लाह बराए रास्त हिदायत दें, अल्लाह के नबी जिनको फरिश्ते आकर बराए रास्त मशवरे करें और फरिश्ते आकर हकाई के हाल से आगाह करते हैं, तो अल्लाह के नबी का बज़ाहिर मशवरा करना बनता नहीं था। लेकिन हमें बताने के लिए, हमें सिखाने के लिए कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मुझे सब कुछ पता है, अल्लाह मुझे बता सकते हैं, फिर भी मैं अपने साथियों से मशवरे करता हूँ, तो उम्मत मुहम्मदिया के लोग अपने कामों में लोगों से मशवरे करना ना छोड़ना। हाँ, मशवरे के लिए समझदार लोगों का इंतखाब करना, हर किसी से मशवरे करते ना फिरना। और फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमा भी दिया, मा नदीमा मन इस्तशारा व मा खाबा मन इस्तखारा, मशवरा करने के बाद इंसान को शर्मिंदा और नादिम नहीं होना पड़ता और इस्तखारे के बाद जो काम किया जाए उसमें नाकाम नहीं होना पड़ता। तो मशवरे कर लेने चाहिए। और याद रखें ये जो मशवरा है ना, ये इस्तखारे से भी ज़्यादा अहम है। जब मशवरों में और तहकीक के बाद कोई साबित चीज़ साबित हो जाए तो फिर इस्तखारे की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। इस्तखारे का दर्जा ये सेकेंडरी है, सानवी दर्जे की चीज़ है, असल तो मशवरे हैं। मशवरे जब मशवरों से और तहकीक के हाल से चीज़ें क्लियर हो जाएँ फिर इस्तखारे की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप अलैहिस्सलाम मशवरा कर रहे हैं कि हम क्या करें,
कैसे दुश्मनों के हमलों से उनके शर से बचें। तो हज़रत सलमान फ़ारसी ने मशवरा दिया, चूँकि ये रोम के रहने वाले थे और रोम और ईरान वालों की जंगें अक्सर रहा करती थी, तो हज़रत सलमान ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम ये करते हैं कि अपनी हिफाजत और दिफा के लिए खंदक खोद लेते हैं। खंदक, वो खंदक हम लंबी सी खंदक और चौड़ी सी खंदक खोद लेते हैं, जिससे हमारा दुश्मन उस तरफ रहेगा और हम तक पहुंच नहीं सकेगा। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम को हज़रत सलमान फ़ारसी का ये मशवरा बड़ा पसंद आया और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ के अंदर 3.5 मील लंबी 3.5 मील लंबी खंदक खोदी है, 3.5 मील लंबी और जिसकी गहराई 5 गज थी। 5 गज कितनी, और चौड़ाई भी उसकी अच्छी खासी। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि पहाड़ में पत्थर पर वो 3.5 मील की खंदक खोदना कितना मुश्किल काम है, कितना मुश्किल काम है। रोज़ाना 5 गज लंबी और 5 गज गहरी खंदक सहाबा खोदे थे और सिर्फ मुसलमान कितने थे खोदने वाले, 3,000। 3,000 मुसलमान हैं जो रोज़ाना तो वो 5 गज गहरी और 5 गज लंबी खंदक खोदा करते थे और इसके अंदर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवान सहाबा के साथ साथ बच्चे भी शामिल थे और बच्चों ने भी इजाज़त लेकर मुसलमानों के साथ इसके अंदर वो कोशिश की। आप अलैहिस्सलाम ने 10-10 सहाबा की टोलियां बना दी कि हर 40 गज खंदक खोदने का ज़िम्मा 10-10 सहाबा के हैं। हज़रत सलमान फ़ारसी चूँकि मशवरे को देने वाले थे और हज़रत सलमान फ़ारसी उनमें आगे आगे थे, तो सहाबा में एक जोश पैदा हो गया और सब मिलकर खंदक खोदने लगे और हर सहाबी चाहता था, अनसार चाहते थे कि सलमान फ़ारसी हमारे साथ मिल जाए चूँकि तजर्बेकार हैं। मुहाजरीन कहते थे कि सलमान फ़ारसी हमारे साथ मिल जाएँ चूँकि ये तजर्बेकार हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला दिया, आपने फ़रमाया सलमान मिन्ना अहलुल बैत, यानी सलमान हमारे अहले बैत में से है, सलमान हमारे अहले बैत में से है, ना अनसार की तरफ होगा ना मुहाजरीन की तरफ होगा, ये हमारे साथ मिल के काम करेंगे। उस मौके पर हुजूर ने हज़रत सलमान के बारे में फ़रमाया था कि सलमान मिन्ना अहलुल बैत, कि सलमान हमारे अहले बैत में से है। तो बहरहाल मौका बा मौका आप अलैहिस्सलाम ये बातें सहाबा की तारीफ़ और शान के बारे में फरमा दिया करते थे, इससे उनकी सिर्फ एक लड़ाई झगड़ा ख़त्म करना मकसूद था, ये मकसद नहीं था कि सलमान हमारे घर के लोग बन गए। और यही वजह है इन चीज़ों को लेके मुआज़ल्ला मुआज़ल्ला अहले तशय्यो को ये बातें उछालते हैं के सारे सहाबा अल्लाह की पनाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुर्तद हो गए, दीन से फिर गए, सिवाय सलमान फ़ारसी बुज़ुर्ग ग़फ़ारी के और हज़रत फ़ातिमा हसन हुसैन के। ये 5 लोग रहे जो आप अलैहिस्सलाम के बाद दीन पर बाकी रहे, बाकी सारे सहाबा अल्लाह की पनाह दीन से फिर गए और कुफर इख्तियार कर लिया। वो इन हज़रात की इन्हीं गलत बातों की वजह से और समझ ना आने की वजह से। यहाँ फिर एक अजीब मौजज़ा हुआ, जब खंदक खोद रहे थे तो खंदक खोदने के दरमियान बहुत बड़ी चट्टान निकल आई। हज़रत सलमान को बताया गया कि बहुत बड़ी चट्टान निकल आई है, तो हज़रत सलमान फ़ारसी ने भी कोशिश की कि इसको हटाएं, लेकिन वो चट्टान हटने का नाम नहीं ले रही थी। तो हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सहाबा मिलकर ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खंदक खोदने के दरमियान बहुत बड़ी चट्टान निकल आई है और वो हमसे हिल नहीं रही है, क्या करें। तो कुर्बान जाएँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक के अंदर ख़ुद उतर गए और आप अलैहिस्सलाम ने कुदाल अपने दस्ते मुबारक में लेकर चट्टान पर एक ज़र्ब लगाई और ये आयत पढ़ी, वतम्मत कलिमतु रब्बिका सिदकं व अदला, यानी पूरी हो गई नेमत आपके रब की सच्चाई के साथ।
इस एक ही जर्ब से चट्टान का एक तिहाई हिस्सा कट गया और इसके साथ एक रोशनी पत्थर की चट्टान से बरामद हुई। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने दूसरी जर्ब लगाई और फिर आयत पढ़ी, तम्मत कलिमतु रब्बिका सिदकं व अदला, कि तुम्हारे रब की बात सच्ची होकर रही। फिर चट्टान का एक हिस्सा टूट गया और इस पत्थर से भी रोशनी निकली। फिर तीसरी मरतबा हुजूर ने चटाई लगा वो जर्ब लगाए तो चट्टान बिल्कुल मट्टी की तरह, रेजों की तरह पाश पाश हो गई और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक से बाहर निकल आए। उस वक्त सलमान फारसी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जितनी मर्तबा पत्थर पर ज़र्ब लगाई है हर मर्तबा पत्थर से एक रोशनी निकलती देखी है। हज़रत सलमान ने पूछा, ये रोशनी क्या थी? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब मैंने पहली ज़र्ब लगाई तो जो रोशनी निकली उस रोशनी में मैंने यमन और किसरा के शहरों के महल्लात देखे और जिब्रील अमीन ने मुझे बतलाया कि आपकी उम्मत इन शहरों को फतह करेगी। जब मैंने दूसरी ज़र्ब लगाई तो मुझे रोमियों के सुर्ख महल्लात दिखाए गए, जिब्रील ने मुझे खुशखबरी दी आपकी उम्मत इन शहरों को भी फतह करेगी और ये सुनकर मैं मुतमईन हो गया। उस वक़्त जो मुनाफिकीन थे ना, मुनाफिकीन ये खंदक की खुदाई में शामिल थे, वो आप अलैहिस्सलाम की ये बातें सुनकर हैरत में पड़ गए और कहने लगे लोगों से, देखो ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसी बातें कर रहे हैं, इन्हें इतनी दूर की सुझाई दे रही है कि कैसर और किसरा के महल्लात, रोमियों के सुर्ख महल्लात दिख रहे हैं, ये अपने आप को इन मुनाफिकीन से, यहूदियों से तो बचा नहीं सकते, मुशरिकीन मक्का से तो बचा नहीं सकते, बदन पर कपड़े नहीं हैं, पाँव में जूतियां नहीं हैं, ख्वाब देखते हैं कैसर और किसरा के फतह करने के लिए। तो इस वक्त जब मुनाफिकीन ने ये ताने दिए, अल्लाह ताला ने आयतें उतार दी, إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا। जब मुनाफिकीन ने जिनके दिलों में खोट था कहने लगे कि अल्लाह और नबी धोखे दे रहे हैं, अल्लाह और नबी हमें ऐसे धोखे की बात कर रहे हैं और हमें पागल बना रहे हैं, कि क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला कैसर ईरान फारिस वालों को सब को तुम्हारे कदमों में ला के डाल देगा। लेकिन अल्लाह के नबी की बात सच्ची थी और अल्लाह ताला ने फिर कुछ ही सालों के बाद रोम भी फतह करवा दिया, ईरान भी फतह करवा दिया, यमन भी फतह करवा दिया, हबशा भी फतह करवा दिया, सारी दुनिया को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों के कदमों में ला के डाल दिया। तो यहाँ पे एक वाक़ा ये पेश आया, ये जो चट्टान के तोड़ने के वक़्त का वाक़िया है ना, तम्मत कलिमतु रब्बिका सिदकं व अदला ला मुबद्दिल लिकलिमाती, इस आयत से पता चलता है कि किसी मुश्किल को हल करने के लिए ये आयत पढ़ना भी बड़ा मुजर्रब नुस्खा है। मुश्किल को हल करने के लिए देखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बज़ाहिर एक नामुमकिन काम था, एक चट्टान को तोड़ना जो अपनी जगह से हिल कोई नहीं रही है, तोड़ना एक मुश्किल काम था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस चट्टान को तोड़ते वक़्त क्या तिलावत फरमा रहे हैं, तम्मत कलिमतु रब्बिका सिदकं व अदला, तम्मत कलिमतु रब्बिका सिदकं व अदला ला मुबद्दिल लिकलिमाती व हुवस समीउल अलीम। तो मुश्किल को आसान करने के लिए ये भी एक मुहम्मदी वजीफ़ा है जो पढ़ा जाता है। चुनाचे 3.5 मील लंबी खंदक 6 दिन के मुकम्मल हो गई। इधर खंदक की खुदाई के दौरान एक और वाक़या पेश आया कि हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब आप अलैहिस्सलाम को देखा कि आप अलैहिस्सलाम पर भूख का असर है और सहाबी से मेरे नबी की भूख नहीं देखी जा रही थी, तो दौड़े दौड़े अपनी बीवी के पास गए और जा कर कहने लगे कि तुम्हारे पास कुछ खाने को है? आप अलैहिस्सलाम पर भूख का असर देखा नहीं जाता, मेरे नबी ने वो दो दो पत्थर बांधे हुए। सहाबा ने खंदक की खुदाई के दौरान जब कुछ खाने पीने को नहीं मिला है तो क्या किया, पत्थर अपने पेटों पर बांध लिए कि पत्थर पेट के साथ जब चिपके रहेंगे तो हमारा पेट थोड़ा आसरे में रहेगा। एक सहाबी ने पत्थर उठा के दिखाया तो मेरे नबी के पेट पर दो दो पत्थर बंधे हुए थे। तो ये भूख सहाबा से हज़रत जाबिर से बर्दाश्त नहीं हुई कि मेरे नबी की यह हालत है। बीवी को कहा कि कुछ है? बीवी ने बताया कि हमारे घर में थोड़ी सी जौ है
उसको पीस कर मैं आटा बना लेती हूँ, यानी एक साथ तकरीबन 3.5 किलो हमारे घर में जो है जो का आटा पीस लेती हूँ, और एक बकरी का बच्चा है उसको ज़िबा करके खाना और सालन बना लेते हैं। और तुम ऐसा करो कि आप अलैहिस्सलाम को बुला लाओ, और आप अलैहिस्सलाम को बुलाने के लिए जब जाना तो ऐलान ना करना कि मजमा बहुत ज़्यादा है, 3,000 सहाबा हैं, बल्कि आप अलैहिस्सलाम को अकेले बुला के बता देना कि थोड़ा सा गोश्त है और 3.5 किलो जो की रोटियां हैं, ताकि हुजूर अलैहिस्सलाम किसी बड़े मजमे को ना ले आएँ। अगर ज़्यादा मजमा आ गया और हमारे यहाँ खाने को कम हुआ तो हमारी रुसवाई और ज़िल्लत हो जाएगी। रसवाई और अरब तो बड़े मेहमान नवाज थे, वो तो रज रज के सैर करके खिलाया करते थे। तो इस वजह से कहा कि जितनों को बुलाने की और खिलाने की ताकत है इतनों को बुलाना, ज़्यादा को ना बुलाना। अब हज़रत जाबिर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी सूरत हाल बता दी कि घर में एक बकरी का बच्चा जीवा क्या खाना बन रहा है, और 3.5 किलो जो का आटा था रोटियां पक रही हैं, तो आप इतने ही साथियों को ले आए। मगर मेरे नबी ने पूरे लश्कर में ऐलान कर दिया, चलो जाबिर के घर दावत है, चलो जाबिर के घर दावत है। अब हज़रत जाबिर हैरान थे कि ये आप अलैहिस्सलाम ने क्या किया, ये तो 5-7 लोगों का खाना था और मेरे नबी ने 3,000 में ऐलान कर दिया कि चलो जाबिर के घर दावत है। हज़रत जाबिर हैरान, घर पहुँचे, अहलिया को बताया तो वो भी बड़ी परेशान हुई कि कैसे ये खाना सबको पूरा होगा। फिर अहलिया ने पूछा कि आप अलैहिस्सलाम को बताया था तुमने, कहने लगे हाँ मैंने बताया था। तो अहलिया मुतमईन हो गई कि फिर हमें कोई फिक्र नहीं है, रसूलुल्लाह खुद संभाल लेंगे, जब हुजूर को पता है और हुजूर ने ऐलान किया है हुजूर खुद संभाल लेंगे। अब वो रोटियां बनकर सालन हंडिया में पक कर रसूलुल्लाह के सामने आ गया, तो आप अलैहिस्सलाम खुद अपने दस्ते मुबारक से रोटियां निकालते रहे और सालन देते रहे, और प्लेटों में डाल डाल के सालन सहाबा के पास जाता रहा। 3,000 का मजमा वो 3.5 किलो जौ की रोटियां खा खा के सैर हो गया, 3,000 का मजमा एक बकरी के बच्चे का गोश्त खा खा के सैर हो गया। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि सारे मजमा के लोग फारिग होकर सैर हो गए, मगर हमारी हंडिया में गोश्त कम नज़र नहीं आता था, गोश्त भी उतने का उतना है और रोटियां भी गुदी की गुंदी हैं। ये मेरे नबी का मौजज़ा ज़ाहिर हुआ कि मेरे नबी की बरकत से अल्लाह ताला ने सारे सहाबों को खिला पिला दिया और सारे सहाबा सैर हो गए। इधर इस दौरान जब ग़ज़वे खंदक का मौका था तो कुफ्फार ने हमला किया और किसी तरह खंदक अबूर करके आगे पहुँचे। ये जब हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा बड़ी बेजिगरी के साथ इनके मुकाबले पर आ गए, सख्त तीर अंदाजे की। इसमें इतनी सख्ती और शिद्दत थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम को सारे दिन इतना मसरूफ़ रहना पड़ा कि नमाज के लिए भी ज़रा मोहलत न मिली, और 4 नमाजें ईशा के वक़्त में पड़ी गई। अंदाज़ा लगाएं आप, 4 नमाजें कज़ा हो गई, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, ईशा के वक़्त में 4। तो ये अल्लाह ताला ने जो नमाजें कज़ा करवाई हैं हमें बताने के लिए कि इंसान कमज़ोर है और उससे नमाज़ें भी कज़ा हो सकती हैं, मजबूरी की वजह से नमाज़ें छूट भी सकती हैं, हालात और परेशानियों की वजह से नमाज़ें छूट भी सकती हैं, तो कोई परेशानी की बात नहीं है। मेरे नबी से भी दीन के काम में लगने की वजह से छूट गई थी, लेकिन वो इस पर मुतमईन नहीं होना चाहिए बल्कि उनको कज़ा कर लेना चाहिए। तो कज़ा नमाज़ों को पढ़ने का तरीका बतलाने के लिए मेरे अल्लाह ने हमारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज़ें कज़ा करवा दी, ताकि उम्मत के सामने नमाज़ों को कज़ा करने का तरीका आ जाए। अब देखें ना, अल्लाह चाहता तो आप अलैहिस्सलाम फरिश्तों की सबको खड़ा करके नमाज पढ़ लेते, लेकिन ये बताना था कि बसा औकात कुछ काम ऐसे होते हैं कि उनमें लग कर वो दीनी के काम होते हैं, नमाज़ें कज़ा हो सकती हैं, तो कोई बात नहीं, उन नमाज़ों को बाद में पढ़ लिया जाए। तो कज़ा नमाज़ों का तरीका हमें बताने के लिए अल्लाह ताला ने ये नमाज़ कज़ा करवा दी। इधर जो है आप अलैहिस्सलाम पर और मुसलमानों पर जब शिद्दत
पड़ी तो आप अलैहिस्सलाम ने काफिरों के लिए बददुआ की। और तीन रोज़ पीर मंगल बुध में मस्जिद फतह के अंदर मुसलसल, जो ये मदीना मुनव्वरा में मस्जिद फतह है, यहाँ मेरे नबी मुसलसल इन काफिरों को शिकस्त देने के लिए दुआ करते रहे। तीसरे दिन बुध के दिन ज़ोहर व असर के दरमियान दुआ कबूल हुई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को खुशखबरी सुना दी कि अल्लाह ताला ने दुआ सुन ली। अब अल्लाह ताला ने दुआ सुनी कैसे, कबूल कैसे फरमाई? तो अल्लाह असबाब बनाता है। तो अल्लाह ताला ने उनके अंदर से लोग पैदा कर दिए। नुआइम बिन मसूद ये इन्हीं में से थे, तो ये मुसलमान हो गए, ये मुसलमान हो गए। आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके हाथ पर इस्लाम कबूल करता हूँ। तो अल्लाह ताला ने काफिरों ही में से उनको शिकस्त देने के लिए, मुसलमानों को जीत देने के लिए उन्हीं में से एक बंदा तैयार कर दिया और मुसलमानों की झोली में ला के डाल दिया। और फिर हुजूर ने इन्हीं को कहा कि आप जाकर उनमें फूट डालें। देखिए, सियासत के अंदर ये जायज़ चीज़ें भी होती हैं। तो आप अलैहिस्सलाम ने नुआइम बिन मसूद से कहा कि फूट डालें। तो नुआइम बिन मसूद गए और यहूदियों में और मुनाफिकीन में हीले बहाने वाली बातें कर कर फूट डाल दी। दोनों को एक दूसरे से बदगुमान कर दिया। इसीलिए कहा जाता अल हर्ब खुदातुन, कि जंग के दौरान ऐसे काम करना जायज़ होते हैं जो बज़ाहिर धोखा नज़र आएँ लेकिन हकीकत में धोखा नहीं होते, जिनको सियासी चालें कहा जाता है। लेकिन उन चालों में मुसलमानों के खिलाफ चलना जायज़ नहीं है, काफरों के खिलाफ उनको चलना जायज़ है। तो हज़रत नुआइम बिन मसूद ने फूट डाली और जिसकी वजह से यहूदी मुनाफिकीन से बदगुमान हो गए, मुशरिकीन से बदगुमान हो गए, मुशरिकीन उनसे बदगुमान हो गए। और दूसरा काम अल्लाह ने यह किया कि आंधी चला दी। उन आंधियों की वजह से उनकी वो चूल्हे उखड़ गए, खेमे उखड़ गए, घोड़े भागने लगे, दौड़ने लगे। इधर आप अलैहिस्सलाम ने जब फूट डल गई तो मजमा में कहा, कौन है जो इन मुनाफिकीन की खबर लेकर आएगा, कौन है जो इस मजमे वालों की खबर लेकर आएगा? तीन दफा कहा। तो सर्दी बड़ी थी, ठंड इंतहा की ठंड थी। तो हज़रत हुज़ैफ़ा खड़े हो गए, तो कहा मैं जाता हूँ और मैं खबरें लेके आता हूँ। तो हज़रत हुज़ैफ़ा जासूस बन कर गए। तो यहाँ से इस्लाम ने ये तरीक़ा भी बताया कि जासूसी करना भी इस्लाम को फ़ायदा पहुँचाने के लिए और काफरों को नुकसान पहुँचाने के लिए जायज़ है। तो हज़रत हुज़ैफ़ा जासूस बन के गए, इन्होंने वहाँ जासूसी की। और जनाब जो है वो कैसी कैसी सहाबा की खबरें, अबू सुफियान जो थे तो ये अपने लश्कर को ये खबर देने वाला था कि वापस चलते हैं और हम मुसलमानों से नहीं जीत सकते और हमारा नुकसान होने लगा है। तो अबू सुफियान ने ये खबर देने से पहले लोगों से कहा कि अपने दाएं बाएं देख लो, कहीं कोई जासूस तो ना हो। तो हज़रत हुज़ैफ़ा ने क्या चालाकी की और अपने अपने साथ वाले का हाथ पकड़ लो। हज़रत हुज़ैफ़ा ने अपने साथ वाले का हाथ पहले पकड़ लिया और कहा कि भाई कौन हो, अपना अता पता बताओ, बजाय कोई उनसे पूछता उन्होंने पहले पूछ लिया। तो इस्लाम ने हमें जासूसी के तरीक़े भी बताए, इस्लाम ने सियासत के तरीक़े भी बताए, इस्लाम ने सिर्फ इबादत नहीं सिखाई हैं, इस्लाम ने तो बेहतरीन सियासत तो सिखाई इस्लाम ने कि सियासत से तो मुल्कों का निज़ाम चलता है, इस्लाम ने तो जासूसी सिखाई है कि बेहतरीन इंटेलिजेंस कैसे बनाई जाती हैं। तो मेरे नबी की सहाबा में फ़ौज में हर तरह के लोग थे कि खबरें जासूसियाँ कैसे की जाती हैं और मुसलमानों को फतयाब दिलाने के लिए क्या क्या काम किए जाते हैं। तो बहरहाल यहाँ अल्लाह ताला ने आंधियाँ चला दी, उनमें फूट डलवा दी और आप अलैहिस्सलाम की दुआ और सहाबा की मेहनत की बरकत से अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतयाब कर दिया। और यूँ जो है ये गज़वा जो खंदक था ये मुसलमान जीत गए और काफिरों को अल्लाह ताला ने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की शिकस्त अता फरमाई, जिसके बाद दोबारा उनमें लड़ने झगड़ने की हिम्मत पैदा नहीं हुई। ये एक वाक़ यहाँ पर पेश आया जो गज़वा खंदक के अंदर बड़ा अहम और बड़ा नागुज़ीर वाक़ था। फिर आगे चल कर अल्लाह ताला वमन यकनुत मिनकुन लिल्लाहि व रसूलिहि व तअमल सालिहन नुतिहा अजरहा मरतैन, यहाँ पर कुछ चीज़ें जिक्र कर रहे हैं। हुआ क्या था, जब ये फतूहात हुई गज़वा खंदक के मौके के ऊपर और इसके बाद कुछ फतूहात हुई, तो अज़वाज मुतहरात ने जमा होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया कि हमारा नान नफका बढ़ा दिया जाए।
हुआ ये था कि गज़वा अहज़ाब के बाद जब बनु नज़ीर फिर बनु कुरैज़ा की फतुहात हुई तो मुसलमानों के हाथ बहुत सारा माल गनीमत आया, बहुत सारा माल गनीमत आया। तो अज़वाज मुतहरात को एक ख़याल आया कि इन अमवाल गनीमत में से आप अलैहिस्सलाम ने भी अपना हिस्सा रखा होगा कि हुजूर का पाँचवा हिस्सा है। तो वो सब जमा होकर कहने लगें के या रसूल अल्लाह, ये कैसर और किसरा की बीवियाँ तो तरह तरह के जेवरात और कीमती लिबासों में रहती हैं और उनकी खिदमत के लिए कनीज़ें हाजिर होती हैं और हमारा फ़क्र व फाका का हाल आपके सामने है, इसलिए अब अल्लाह ने आप पर वसअत कर दी है तो आप हमारा ख़र्चा बढ़ा दें, हमारा ख़र्चा बढ़ा दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों की तरफ से मुतालबा सुनकर उनके साथ उनसे कहा, वो मामला जो दुनियादारों के साथ किया जाता है और दुनियादार औरतें अपने साथ करती हैं, क्या तुम भी वैसा करना चाह रही हो? तो इन्होंने अज़वाज मुतहरात ने वक्ती तौर पर मेरे नबी की कदर न पहचानी, उनको नहीं पता था कि इससे आप अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ पहुँचेगी और आप अलैहिस्सलाम परेशान होंगे। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर फिर आयतें उतार दीं, क्या आयतें उतार दीं, इन कुन्तुन्ना तुरिदनल हयात दुनिया वज़ीनतहा फतअलैना उमत्तिअकुन्ना व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला। अगर आपको दुनिया की चीज़ें चाहिए, अगर आपको दुनिया का साजो सामान चाहिए तो आएँ आएँ, फिर मैं आपको तलाक दे देता हूँ और तलाक लेकर अपने अपने घरों में चली जाएँ। और अगर अल्लाह के नबी के साथ रहना चाहती हैं तो अल्लाह के नबी के साथ तो ऐसे ही रहना पड़ेगा, अल्लाह के नबी के साथ तो तंगियाँ बर्दाश्त करनी पड़ेंगी, अल्लाह के नबी के साथ तो आजमाइशों में रहना पड़ेगा और जो दर्जात मिलेंगे आपको वो सारे के सारे आखरत में मिलेंगे, आखरत में मिलेंगे। और यही वजह थी कि मेरे नबी की सोहबत में फिर रहने की वजह से जब बाद में सहाबा किराम अज़वाजे मुतहरात को हदिया दिया करते थे एक एक लाख दिरहम, यानी एक ही दिन में करोड़ों करोड़ों रुपए दिया करते थे, तो हज़रत आयशा जैसी खातून वो करोड़ों रुपए एक दिन में खर्च कर देती थी, अपने घर में गोश्त बनाने के लिए भी पैसे नहीं रखा करती थी कि आप अलैहिस्सलाम ने ऐसी तरबियत की थी। तो अल्लाह ने आपको इख्तियार दिया, अगर चाहें तो तलाक लेके अपने घर चली जाएं, अगर मेरे पास रहना है तो फिर जो है वो ऐसे ही ज़िंदगी गुजारनी पड़ेगी। हज़रत आयशा ने कहा, हज़रत आयशा को आप अलैहिस्सलाम ने कहा था कि आयशा देखो जल्दी ना करना, अपने वालदेन से मशवरा करके जवाब देना, अल्लाह ताला ने तुम्हें इख्तियार दिया है, फ़ैसला करने में जल्दी ना करना, अपने वालिदैन से मशवरा करना। क्योंकि हज़रत आप अलैहिस्सलाम जानते थे कि जब आयशा अपने अब्बा से अम्मा से मशवरा करेंगी तो वह कभी भी जुदाई का नहीं कहेंगे। लेकिन हज़रत आयशा ने जब ये सुना तो फौरन अर्ज़ किया कि मैं इस मामले में वालदेन से मशवरा क्या करूं, मैं तो आखरत को दुनिया पर तरजीह दे दूँ, मैं किसी से मशवरा नहीं करती, मैं आपके साथ रहना चाहती हूँ, मुझे दुनिया नहीं चाहिए। हज़रत आयशा का ये कहना था कि सारी बीवियों ही नहीं ये कहा कि हमें दुनिया नहीं चाहिए, हमें अल्लाह के नबी चाहिए, हम आखरत में दुनिया आपके साथ रहना चाहती हैं, दुनिया में भी आपके साथ रहना चाहती हैं। तो ये आप अलैहिस्सलाम ने एक वाकया पेश आया था और इस मौके पर आप अलैहिस्सलाम एक महीने तक अपनी बीवियों को छोड़े रखा है, चुबारे पर रहे हैं, ऊपर अपने कमरे में चले गए, चुबारे में चले गए, वहाँ एक महीना गुजारा है और एक महीना बीवियों से नाराज़ रहे हैं कि मेरी बीवियों ने दुनिया का मुतालबा क्यों कर दिया, मेरी बीवियों ने हमसे दुनिया क्यों मांग ली, दुनिया क्यों मांग ली। तो बहरहाल यहाँ पे ये अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारे पैगामात देने थे कि वो लोग जो दीन के काम करने में लगे होते हैं उनके पेश नज़र दीन ही होना चाहिए, दुनिया और दुनिया की नेमतें आसाइशें उनके पेश नज़र नहीं होनी चाहिए, कि अल्लाह ताला ने उनके लिए सब कुछ आखरत में जमा करके रखा है। यहाँ एक चीज़ और बता दूँ कि तलाक की दो सूरतें होती हैं, याद रखें तलाक का हक सिर्फ़ और सिर्फ मर्द को है, अल्लाह ताला ने औरत को तलाक का हक नहीं दिया है। हाँ एक सूरत में औरत को तलाक का हक है, वो जब हक के तलाक औरत के सपुर्द कर दिया जाए कि अगर वो चाहे अपने आप को तलाक देकर खामन से आज़ाद कर ले, ये एक तरीका है। जैसे इस आयत में
अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप अपनी बीवियों से कह दें कि अगर तुम अलहदा होना चाहती हो तो अलहदा हो जाओ। यानी ये कहना कि तुम अलहदा होना चाहती हो तो अलहदा हो जाओ, यही तलाक है। अगर वो अलहदा हो जाती है तलाक हो जाती, फिर वो तलाक है कि अल्फाज कहने की ज़रूरत नहीं थी। तो यहाँ पे ये पता चला कि जब मियाँ बीवी की तबीयतों में मुनासबत ना हो तो मुस्तहब ये है कि बीवी को इख्तियार दिया जाए कि शोहर की मौजूदा हालत पर कनात करके साथ रहना चाहे तो रहे, वरना सुन्नत के मुताबिक तलाक देकर कपड़े के जोड़े देकर इज्जत के साथ रुख्सत कर दिया जाए। यहाँ से ये भी पता चला है कि अगर मिजाज में मुवाफ़क़त नहीं है, अब यहाँ पर क्या था, अगर तुम दुनिया चाहती हो तो मैं तो तुम्हें दुनिया दे नहीं सकता। मैं आपको सीधे अल्फाज में खुल के बयान कर रहा हूँ कि अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं कि भाई अगर तुम्हें दुनिया चाहिए तो मैं तुम्हें दुनिया दे नहीं सकता, आखरत चाहिए तो मेरे साथ रहती रहूँ मैं तैयार हूँ, और दुनिया चाहिए तो तुम्हें इख्तियार है, अलहदा होना चाहो तो हो जाओ, तुम आज़ाद होना चाहो तो आज़ाद हो जाओ, जानी चाहो तो चली जाओ। उन्होंने ये बात कहना ही ये तलाक के मुतरादिफ था, तलाक के मुतरादिफ था। तो अगर मिजाज में मुनासबत ना हो, मैं भी यही कहता हूँ, अल्लाह की भी यही सुन्नत है, हमारे यहाँ बस औकात तलाक को बहुत बुरा समझा जाता है। हाँ, बहुत बुरी चीज़ है, अल्लाह ताला क्या नापसंदीदा है, लेकिन इससे ज़्यादा बुरा वो है क्या मियाँ बीवी एक जगह रहते रहें लेकिन रोज़ लड़ें, रोज़ झगड़ें, रोज़ एक दूसरे के माँ बाप को बुरा कहें, रोज़ अपनी कब्र को तारीख करें, रोज़ अपनी आखरत को ख़राब करें, रोज़ एक दूसरे को गालम गलोच करें, रोज़ एक दूसरे को ताने दें, रोज़ एक दूसरे से लड़के अपनी इबादात को ज़ाया करें, प्रोपेगंडे करें, गीबत कीना बूस करते रहें, अल्लाह की कसम ये ज़्यादा बड़े गुनाह हैं तलाक देने से। हमारे कल्चर में चूँकि अल्लाह माफ़ फरमाए बड़े मसाइल है ना, चूँकि हिंदुओं का कल्चर है हमारा तो तलाक नहीं देते कि आगे बच्चियों की शादी नहीं होगी। अरबों के यहाँ ये मसाइल नहीं थे, वहाँ अगर किसी औरत को चार चार दफ़ा तलाक़ें हो गई, तीन तीन खावंदों से वो शादी करके आई हैं, तो फिर भी उनके लिए मर्द हाजिर हुआ करते थे निकाह करने के लिए। वहाँ का कल्चर और था, वहाँ ये मसाइल नहीं थे, लेकिन हमारे यहाँ चूँकि आगे बच्चियों की शादियाँ नहीं होती, तल्लाक से कोई शादी नहीं करता, तो बड़े मसाइल होते हैं। लेकिन मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ, ये तलाक ना देने से बड़े मसाइल और ज़्यादा जराइम हैं कि लड़ना झगड़ना और जनाब गालम गलोच करना, दोनों ख़ानदानों के अंदर क़त ताल्लुकी का हो जाना, फिर एक दूसरे के माँ बाप बहन भाइयों को बुरा भला कहना, गालियाँ देना और जनाब प्रोपोगंडे करना, कीना बुग्ज़ रखना, और इससे फिर हमारा सारा कल्चर इसी से बिगड़ता है, हमारा सारा माशरा ख़ानदान इसी से टूटता है, इन्हीं प्रोपोगंडों में साजिशों में लग लग के कि हम ज़िंदगी गुजार देते हैं। ये ज़्यादा ख़तरे की चीज़ें हैं, ये ज़्यादा ख़तरनाक बातें हैं। तो इसकी वजह से शरीयत ने ये इख्तियार दिया कि अगर मिजाज में मुनासबत नहीं है अलहदा हो जाओ, खामदों से अलहदा हो जाओ। और यहाँ पर मैं एक और चीज़ जिक्र करता हूँ कि देखें आजकल के मर्द भी बड़े चालाक हो गए कि वो क्या करते हैं, निकाह के मौके के ऊपर हक महर में वो कई दफ़ा पैसे ज़्यादा लिख देते हैं, और बाद में कोई लड़ाई झगड़ा होता है तो तलाक नहीं देते, औरतों से कहते हैं कि खुला ले लो, कि अगर हम तलाक देंगे तो हमारे ऊपर कई जिम्मेदारियां आ जाएंगी, खुला ले लो, खुला ले लो। हालांकि याद रखें जो अदालती खुला होता है, अदालती खुला ये इसका एतबार ही कोई नहीं है जब तक खावंद में कोई बहुत बड़ा ऐब ना हो, या तो खावंद ही क्या नामर्द हो, या खावंद ही गायब हो जाए, पता ही ना चले चार साल तक, ना अता ना पता ना खैर खबर कुछ भी नहीं, या खावंद जो है जुल्म ज्यादती करता हो, ना खिलाता हो ना पिलाता हो ना घर देता हो, ये तीन चार चीज़ें हैं जिनकी वजह से खुला लिया जा सकता है। वरना इनके अलावा अगर अदालत जो खुला देती है कि तीन नोटिस भेजे, मर्द वहां पर नहीं आया, और ना आने के बाद अदालत ने नोटिस जारी कर दिया कि जनाब अब आपको तलाक हो गई है, याद रखें अदालत के इस खुले का कोई एतबार नहीं है, वो खातून अब भी अपने मियाँ के निकाह में है, आगे उसका निकाह जायज नहीं है। अगर वो निकाह करती है तो ये निकाह पर निकाह है, ये निकाह होता ही कोई नहीं है, ये मुनाकिद नहीं होता। इसका बेहतरीन हल अल्लाह ताला ने हमें इस आयत में बताया है,
कि खुदा ना खास्ता अगर ख़ानदान वालों को ये ख़तरा हो कि ये लड़का बाद में मसला करेगा या इसको मौका देने में मसला है, तो निकाह नामे में इख्तियार लिखवा लिया करें कि अगर भाई तुमने ये हरकतें की, ये गड़बड़े की, ये मसले किए, तो औरत को तलाक देने का इख्तियार है। अगर फिर खुदा ना खास्ता मर्द कुछ गड़बड़े करता है, मसले करता है, तो औरत कह दे कि मैंने अपने आप को तुमसे आज़ाद कर लिया, तो तलाक हो जाएगी। तो ये एक सूरत है, ये मैं इस वजह से बता रहा हूँ, वरना हम ये आम तौर पर नहीं ज़िक्र करते कि इससे माशरे के अंदर बिगाड़ होता है। लेकिन चूँकि आजकल हालात ऐसे हैं, वो मर्द तलाक देते नहीं हैं अपनी सिक्योरिटी के लिए, औरतों को खुला का बोल देते हैं, वो खुला होते ही कोई नहीं है, वो निकाह पे निकाह है, वो आगे गुनाह पे गुनाह हो रहे होते हैं, और फिर क्या होता है। तो इसका बेहतरीन हल ये है कि जिन ख़ानदानों को ये अंदाज़ा है या जिन लोगों को ये पता है कि ये बच्चा बाद में तंग करेगा, परेशान करेगा, तो औरत अपने आप को इख्तियार दे दे, वो कह दे खावंद को, कह दे कि आप मुझे तलाक का इख्तियार दे दें, और निकाह नामे पर वो लिख दे कि हक तलाक आपको तफवीज़ किया जाता है इस सूरत में, अगर मैंने आप पर हाथ उठाया, अगर मैंने आपको ख़र्चा नहीं दिया, अगर मैं आपको छोड़कर परदेश चला गया, तो इस सूरत में आपको हक तलाक तफवीज़ करता हूँ। अब अगर खुदा ना खास्ता वो परदेश चला जाए, आई ना, तो औरत ने अगर कहा कि मैंने अपना हक तलाक इस्तेमाल करते हुए अपने आप को आज़ाद कर लिया, तो तलाक हो जाएगी, वहाँ खावन को तलाक देने की ज़रूरत ही नहीं। खुदा ना खास्ता खावन औरत पे, बीवी पे हाथ उठाता है और वहाँ उसने कहा था कि अगर मैंने तुम पर हाथ उठाया तो हक तलाक तो मैं तफवीज़ करता हूँ, तो औरत बाद में अगर कह दे कि चूँकि आपने हाथ उठाया, मैंने अपना तलाक का हक इस्तेमाल करते हुए हक तलाक के तफवीज़ मैंने अपने आप को आज़ाद कर लिया, तो वहाँ भी उसको तलाक हो जाएगी। तो बहरहाल ये कुछ मसाइल हैं, इनके बारे में हमें वो उलमा से राय ले लेनी चाहिए, तो वो ज़्यादा मसाइल से बचने के लिए इंसान जो है वो इन चीज़ों को इख्तियार कर ले। अच्छा, आगे चल के अल्लाह ताला जो है ये चीज़ें जिक्र कर रहे हैं कि इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा'ंकुम रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला चाहते हैं, ये हुजूर की शान के बारे में कह रहे हैं, आप अलैहिस्सलाम की बीवियों के बारे में, कि अल्लाह ने इरादा कर लिया है कि आप अलैहिस्सलाम की बीवियों से नापाकी को, गंदगी को दूर कर लें और इनको पाक कर दें। तो अहले बैत का मसला यहाँ से छिड़ा है। असल में याद रखें, जो हमारे यहाँ अहले बैत मशहूर हैं, हम किसे समझते हैं? पाँच लोगों को, हज़रत हसन, हुसैन, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत अली और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्हें शिया हज़रात पंज तन पाक कहते हैं, अहले तशय्यो, और इनको अहले बैत कहते हैं। याद रखें, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में तो मेरे नबी की बीवियों को अहले बैत कहा है, असल तो ये अहले बैत हैं जिन्हें अल्लाह ताला सूरह अहज़ाब की इस आयत में जिक्र फरमा रहे हैं, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत। अल्लाह ताला ने अपने नबी की बीवियों से गंदगी को दूर करने का इरादा कर लिया है। तो ये तो अहले बैत, तो असल में अल्लाह ने किसको कहा? आप अलैहिस्सलाम की बीवियाँ, ये अहले बैत हैं। फिर एक मौके पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर तशरीफ़ लाए, आप अलैहिस्सलाम ने काले रंग की रूमी चादर ओढ़ी हुई थी, तो हज़रत हसन आए तो उनको उस चादर में ले लिया, हज़रत हुसैन आए उनको भी चादर में ले लिया, उसके बाद हज़रत फ़ातिमा, हज़रत अली आए उनको भी चादर में ले लिया। फिर हुजूर ने यह आयत पढ़ी, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, कि अल्लाह ताला ने तो मेरी बीवियों को अहले बैत में शुमार किया है। और हुजूर ने कहा, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती, या अल्लाह ये मेरे बच्चे भी और ये मेरा दामाद भी और ये मेरे नवासे भी अहले बैत में दाखिल फरमा। तो इनको तो अल्लाह के नबी ने अहले बैत में दाखिल किया है, तो अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की बीवियों को अहले बैत बनाया है। और फिर हुजूर ने अल्लाह से दुआ करके अपनी दामाद और अपने दो नवासों को और अपनी बेटी को भी अहले बैत में शामिल कर लिया।
अब ये अहले तशय्यो ने क्या किया, जिनको अल्लाह ने अहले बैत कहा था उनको अहले बैत से निकाल दिया, और जिनको आप अलैहिस्सलाम ने अहले बैत कहा था उनको अहले बैत में दाखिल कर लिया। तो क्या ये जुल्म ज्यादती नहीं है कि असल में तो जो अहले बैत हैं मेरे नबी की बीवियाँ उनके अहले बैत से निकाल दिया जाए, और जिनको अल्लाह के नबी अहले बैत करें सिर्फ उन अहले बैत कहा जाए। तो अब जो हैं आप अलैहिस्सलाम की बीवियाँ कुरान करीम की रूह से अहले बैत हैं, और जो है वो आप अलैहिस्सलाम का ये पाकीज़ा घराना हसन हुसैन अली व फातिमा ये मेरे नबी के फरमान की वजह से अहले बैत हैं। तो अब आपको ये पता चल जाना चाहिए कि असल में अहले बैत तो नबी की बीवियाँ हैं अल्लाह के फरमान के मुताबिक, और आप अलैहिस्सलाम का घराना ये मेरे नबी के फरमान से अहले बैत के अंदर शामिल हुआ। फिर आगे चलकर अल्लाह ताला ने 10 आयात 10 सिफात बताई हैं, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमाती वल मुमिनीन वल मुमिनाती, इस्लाम वाले मर्द इस्लाम वाली औरतें, 10 खूबियाँ बताई हैं कि जिसके अंदर ये 10 काम होंगे अल्लाह ताला को उनके साथ जन्नत का वादा है, अल्लाह ताला का जन्नत का मगफिरत का वादा है। वो क्या हों 10 काम? इस्लाम लाना, ईमान लाना, कानितीन कानितात अल्लाह ताला की बंदगी करना, सच बोलने वाले मर्द सच बोलने वाली औरतें, सब्र करने वाले मर्द सब्र करने वाली औरतें, अल्लाह के सामने आजिज़ी दिखाने वाले मर्द और आजिज़ी दिखाने वाली औरतें, सदका करने वाले मर्द सदका करने वाली औरतें, वस्साइमीन वस्साइमात रोज़े रखने वाले मर्द और रोज़े रखने वाली औरतें, अपनी इज्जत और नामूस की हिफाजत करने वाले मर्द और औरतें, वद्दाकिरीन अल्लाह कसीरन वद्दाकिरात अल्लाह ताला को कसरत से याद करने वाले मर्द और औरतें, जो ये 10 काम करेंगे अअद्दल्लाहु लहुम मगफिरतन व अजरन अज़ीमा अल्लाह ताला का उनके लिए माफ़ी का ऐलान है और बहुत बड़े अजर का ऐलान है। तो जिनके अंदर ये 10 खूबियाँ होंगी अल्लाह ताला उनके लिए जन्नत का वादा कर रहे हैं, मगफिरत का ऐलान और परवाना जारी कर रहे हैं। फिर आगे चलकर अल्लाह ताला ने मसले ख़त्म नबूवत को छेड़ दिया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमुन नबीजीन, कि मेरे नबी तो जो हैं ये असल में तो ये नबी आखिरुज़्ज़मान हैं, नबी आखिरुज़्ज़मान हैं, ये आप अलैहिस्सलाम नबी आखिरुज़्ज़मान हैं। तो सूरत अहज़ाब में अल्लाह ताला ने ख़त्म नबूवत की तस्दीक भी कर दी कि आपके बाद कोई भी नबूवत का दावा करेगा किसी भी हैसियत से वह झूठा होगा, दज्जाल होगा, कज़्ज़ाब होगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया सयात मिन बाद सलासुन कज़्ज़ाबुन दज्जालुन, मेरे बाद 30 झूठे नबी आएंगे, सब नबूवत का दावा करेंगे, सब झूठे होंगे बड़े बड़े, और 3 तो मेरे नबी की ज़िंदगी में ज़ाहिर हो गए, मुसैलमा कज़्ज़ाब, अस्वद अंसी, और एक औरत भी, औरत ने भी नबी बनने का दावा कर दिया, सजा नामी जो औरत थी इसने भी नबी बनने का दावा कर दिया। और एक बात और जहन में रखें, देखें आप जब भी किसी आदमी के साथ ज़्यादा मजमा देखें तो उसके हक होने का यकीन ना करें। एक आदमी शरीयत के ख़िलाफ़ चलता है, सुन्नत के ख़िलाफ़ चलता है, अजीबो गरीब किस्म की बकवासात करता है, लेकिन हम देखते हैं कि उसके साथ लाखों का मजमा है तो हमारा दिल नरम हो जाता, हम कहते हैं अच्छा ये तो बड़ा अल्लाह वाला, इसके साथ तो लाखों लोग थे, इसके साथ तो बहुत बड़ा मजमा, ये गलत कैसे हो सकता है, मिर्ज़ा कादियानी के साथ तो लाखों का मजमा है, ये गलत नहीं हो सकता, ये नबी होगा अल्लाह का, है ना। अब्दुल्ला चकडालवी के साथ जिसने मुनकिरीन हदीस और अहदीस का इनकार किया उसके साथ लाखों का मजमा है, तो लोगों ने कहा ये कैसे हो सकता है। जावेद गामदी के फॉलोवर्स लाखों हैं, हम कहते हैं कि ये गलत कैसे हो सकता, मानने वाले लाखों हैं। याद रखें शैतान भी तो गलत है, उसके मानने वाले भी तो ज़्यादा हैं, अल्लाह के मानने वाले सारी दुनिया में 2 अरब हैं और शैतान के मानने वाले 6 अरब हैं, तो शैतान के मानने वाले ज़्यादा हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो शैतान ठीक हो गया और माज़ल्ला गलत है। हमेशा गलत को लोगों के पीछे चलने वाले ज़्यादा होते हैं कि उसमें लज्जत है, उसमें कुर्बानियाँ आजमाइशें नहीं हैं, दीन पर कुर्बानियाँ आजमाइशें, दीन पर चलना मुश्किल है, उनके पीछे चलने वाले हमेशा थोड़े होते हैं। आप मुझे एक मोटी सी बात बताएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़मीनी और आसमानी ताकतों के साथ मौजूद हैं, क्या अल्लाह के नबी के होते हुए किसी और की दाल चल सकती है? यानी आप सोचें
कि अल्लाह के नबी एक तरफ हैं, सपोज आप मुझे ये बताएं, इलेक्शन हो जाए, एक तरफ अल्लाह के नबी खड़े हैं और एक तरफ कोई और खड़ा हो जाए, तो अल्लाह के नबी के मुकाबले में किसी और को वोट मिल सकता है? मुमकिन ही नहीं है, मुमकिन ही नहीं है। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि यहाँ पे एक लोकल कपड़ा भी कराओ और एक ब्रांड का कपड़ा भी कराओ, दोनों की कीमत वो 1,000 रुपये हो, तो सारे ब्रांडेड कपड़ा लेंगे, लोकल कपड़े पर तो कोई भी नहीं जाएगा। तो अल्लाह के नबी अपनी सारी ज़मीनी आसमानी ताकतों के साथ मौजूद हैं, लेकिन आपके पड़ोस में एक आदमी, एक औरत और एक और मर्द खड़ा हो के नबूवत का ऐलान करते हैं, उनके साथ भी लाखों का मजमा मिल जाता है, लाखों लोग उन पर भी ईमान ले आते हैं। हालांकि अकली तौर पे बनता नहीं है कि अल्लाह के नबी के मुकाबले में कोई और नबूवत का ऐलान करे और उसकी दुकानदारी चल जाए, उस पर कोई ईमान लेकर आए। मुसैलमा कज़्ज़ाब अल्लाह के नबी के मुकाबले में 60,000 की फ़ौज लेकर आया था, सबसे बड़ी फ़ौज, इतनी बड़ी तो सारा कुफर भी लेकर नहीं आया था, इतनी बड़ी फ़ौज एक झूठा नबी लेकर आ गया, झूठा नबी लेकर आ गया। तो ये कहना कि उसके साथ तो इतना मजमा है, उसके इतने फॉलोवर्स हैं, ये ठीक है, तो ये दावा ही गलत है। कि अगर ठीक है तो फिर तो ये भी कहना पड़ेगा माज़ अल्लाह कि अल्लाह के नबी के मुकाबले में मुसैलमा कज़्ज़ाब ठीक था, अस्वद अंसी ठीक था। तो याद रखें, हमेशा गलतकारों के पैरोकार ज़्यादा होते हैं, प्रोपागंडा करने वालों के फॉलोवर्स ज़्यादा होते हैं। तो इस बात से धोखे में ना आए कि फलाने के पीछे ज़्यादा लोग लग गए तो वो ठीक है, नहीं ठीक नहीं है, ठीक नहीं है। ये हर जमाने में शैतान के पुजारी, शैतान के फॉलोवर्स और उसके पुरसाने हाल ये ज्यादा होते हैं। तो ये बात बिल्कुल हमारे माशरे के अंदर गलत चल पड़ी, इस बातों से निकलें। और हमारे मौजूदा ज़माने में जो शयातीन हैं, जैसे आमिर लियाकत जैसे, ये भी दीन सिखा रहे हैं, जावेद गामदी जैसे, ये भी दीन सिखा रहे हैं, ये भी दीन बताने में लगे हुए हैं, तो इनके पीछे चलने से बचें। इनके पीछे चलकर सिवाय गुमराही के कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। तो बहरहाल यहाँ पर अल्लाह ताला ने हमें ये एक बहुत बड़ा मसला हल कर दिया कि मेरे नबी तो खातमुन नबीयीन हैं और आपके बाद जो भी दावा करेगा वो झूठा है, मकार है, दज्जाल है। यहाँ पर ये आ गया। फिर इसी तरह से आगे चलकर ये बड़ी अजीब आयत अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, सूरह अहज़ाब के अंदर जो आखिरी है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमनुत्तकुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और खरी और सीधी बात कहो। सीधी बात कहो, ये नहीं कहा खरी बात कहो, सच्ची बात कहो। आप हैरान होंगे, निकाह के मौके पर चार आयात पढ़ी जाती हैं, चार आयात, और चारों आयतों में तकवा का जिक्र है, तकवा का, तकवा का जिक्र अल्लाह ताला ने जिक्र किया है। चल इससे पहले मैं एक चीज़ और, क्यों तकवा का जिक्र किया है, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जितने रिश्ते अल्लाह ताला ने ज़मीन पर बनाए हैं उनमें से सबसे मुकद्दस और पाकीज़ा रिश्ता तो माँ और बाप का है, लेकिन सबसे अहम बुनियादी ज़रूरी रिश्ता वो मियाँ और बीवी का बनाया है। अल्लाह ताला ने जो रिश्ते बनाए हैं बहन भाइयों का, माँ बाप का, ये वो रिश्ते हैं जो तोड़ने से भी नहीं टूटते, ये टूटते ही कोई नहीं है। 20-20 साल, 30-30 साल माँ बाप बिछड़ जाएं फिर भी मिल जाते हैं। तो इस रिश्ते के बारे में अल्लाह ताला ने ज़्यादा चीज़ें जिक्र नहीं की, लेकिन जो रिश्ता इंसान ख़ुद कायम करता है मियाँ और बीवी का, ये बड़ा कच्चा है, बड़ा पायदार है, और कच्चा इतना एक बोल से टूट जाता है, पायदार इतना कि सबसे पहला रिश्ता अल्लाह ने ये बनाया जन्नत में, दुनिया में यही रिश्ता बाकी रहता है कि बेटियाँ अपने घरों में, बेटे अपने घरों में, ये मियाँ बीवी बेचारे बूढ़ा बूढ़ी होकर ज़िंदगी गुजारते हैं एक दूसरे के सहारे। जन्नत में भी यही रिश्ता बाकी बचेगा, बेटे अपनी जन्नतों में अपनी बीवियों के साथ होंगे, बेटियाँ अपनी जन्नतों में अपने खावंदों के साथ होंगी, बचेंगे कौन? वही दुनिया वाले बूढ़ा बूढ़ी मियाँ बीवी, वो दोनों बाकी बचेंगे। तो ये रिश्ता अल्लाह ताला ने बड़ा अहम, बुनियादी, ज़रूरी, तो ये रिश्ता चूँकि कच्चा इतना है कि अल्लाह माफ़ फरमाए एक बोल से हमेशा हमेशा के लिए टूट जाता है, और मज़बूत इतना एक बोल से जुड़ जाता है
तो इस रिश्ते की बका के लिए, इस रिश्ते की हिफाजत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा चीज़ें ज़िक्र की हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जितना मियाँ बीवी के रिश्ते के हवाले से ज़िक्र किया, किसी हवाले से ज़िक्र नहीं किया। और फिर मेरे नबी जब इस रिश्ते को जोड़ा करते थे तो चार आयतें तिलावत फरमाया करते थे, चारों आयतों में तकवे का ज़िक्र है। क्या मतलब? यानी अल्लाह के नबी कहा करते थे, अल्लाह कह रहे होते थे कि देखो ये मियाँ बीवी की शक्ल में दो ख़ानदान जुड़ने जा रहे हैं, ये जो रिश्ता है मियाँ बीवी का ये कैसे चलेगा? अल्लाह को बीच में डालोगे, खौफ खुदा रखोगे तो ये चलेगा। इंसान माँओं की खिदमत इस वजह से भी करता है कि मेरी माँ है, मैं अगर इसकी खिदमत नहीं करूँगा तो कौन करेगा? इसने मुझे पाला है, पाल पोस के बड़ा किया है, मैं अगर इसके एहसान का बदला नहीं चुकाऊँगा तो कौन चुकाएगा? ये मेरी बहनें हैं, ये मेरे घर में पैदा हुई हैं, हमने एक ही माँ का दूध पिया है, मैं अगर इसके काम नहीं आऊँगा, इसका ख्याल नहीं करूँगा तो कौन करेगा? ये कल्चर के तौर पे भी इंसान करता है, एहसान निभाने के लिए भी करता है। लेकिन बीवी के रिश्ते में इंसान के जहन में अगर खौफ खुदा ना हो कि ये अल्लाह ताला ने मुझे किसी का लख्ते जिगर ला कर दे दिया, इसकी जिम्मेदारी मुझ पर डाल दी है, तो अल्लाह ताला को मुझे जवाब भी देना पड़ेगा, अल्लाह मुझसे पूछेंगे भी इसके हकूक अदा किए कि नहीं किए, बीवियों से भी पूछा जाएगा, खावंदों के हकूक अदा किए कि नहीं किए, खावंदों से भी पूछा जाएगा, बीवियों के हकूक अदा किए कि नहीं किए। तो जब तक अल्लाह को बीच में नहीं लाएंगे, खौफ खुदा नहीं लाएंगे, उस वक्त तक ये रिश्ता अच्छे से निभ नहीं सकता, ये ज़िंदगी की गाड़ी मियाँ बीवी की चल नहीं सकती। अगर बीच से अल्लाह को निकाल दें, अपने कल्चर को ले आए, तो इस वजह से आप अलैहिस्सलाम चार आयतें तिलावत करते थे जिनमें खौफ खुदा तकवा का जिक्र है कि देखो इस रिश्ते को निभाने में, चलाने में, बचाने में अल्लाह से डरना, कोई फैसला करने से पहले अल्लाह को बीच में लाना, अल्लाह से डरना। और ये फिर अजीब आयत तिलावत किया करते थे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, वक़ूलू क़ौलन सदीदा, सीधी बात कहना, सीधी बात कहना, ये नहीं कह रहे अल्लाह के सच्ची बात कहना, दुरुस्त बात कहना, मौका महल के मुताबिक बात करना, मुनासिब बात करना, वो बात करना जिससे फितना ना फैले, वो बात ना करना जिससे फितना फैले, सीधी बात करना, सच्ची बात करना नहीं कह रहे, इसलिए कि बस औकात सच बड़ा कड़वा होता है और सच से फितना और फसाद फैल जाता है, सच बताने से खानदान टूट जाते हैं, बड़ा नुकसान होता है बस औकात सच बोलने का। मसलन अकलौता बेटा था, तीन बहनें थीं, माँ बाप ने अकलौते बेटे की शादी कर दी, शादी के बाद ऊपर वाला पोर्शन बेटे के पास आ गया। अब जनाब बेटा ऑफिस से आया, कारोबार से हाथ में शापर पकड़ के लाया, अब छोटी बहन ने देख लिया, पहले जाता था अम्मा के कमरे में, अब बेचारा शापर लेके आया है, वो शापर में सूट था, लेके चला गया अपनी बीवी के कमरे में ऊपर सीधा। अब छोटी बहन देख रही है कि भाई जो हैं हाथ में शापर में कोई सूट लेकर आए हैं और सीधा भाभी के पास चले गए हैं, तो जाकर वो छोटी बहन अपनी अम्मा को बताती कि अम्मा अम्मा भाई जो हैं वो एक तो ब्रांडेड सूट लेके आए हैं, ब्रांडेड सूट नशात वालों का लग रहा है, जे जे वालों का लग रहा है, सूट लेकर आए हैं। तो कह तो सच रही है, बोल तो वो ठीक रही है कि सूट तो भाई लेकर आया, लेकिन क्या कर रही है, माँ को तकलीफ दे रही है, क्या कर रही है, माँ का सीना छलनी कर रही है, क्या कर रही है, ये सच्ची बात बोल के माँ को अजियत दे रही है, अल्लाह को ये बोल पसंद नहीं है। यहाँ क्या चाहिए था, छोटी बहन को छुपा लेती, माँ को तकलीफ देने की परेशान करने की क्या ज़रूरत थी, कि अल्लाह ताला ने भाई के दिल में एक ही दिल रखा है, भाई जो है अगर अपनी बीवी के लिए कोई सामान ले आया तो क्या हर्ज और मुजायके की बात है, ये उसका हक बनता है, उसका हक बनता है। तो हमारे यहाँ इन चीज़ों ने माशरा बिगाड़ दिया, हर घर में लड़ाइयाँ क्यों होती हैं, हर घर में फसाद क्यों होता है, कि वो बहनें क्या करती हैं, भाभियों की तरफ से माओं के कान भरती रहती हैं,
कि भाई तो भाभी को लेके आउटिंग पे चला गया, आपको नहीं लेके गया। मेरे पास यहाँ पे कितनी औरतें कि अपनी बेगम को लेके जनाब अस्पतालों में फिरते रहते, मुझे नहीं पूछता। हालांकि कई ऐसे बदबخت बैठे होते हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है अब इतना बुरा वक्त भी नहीं आया कैसे हों, लेकिन मैं ये बर्दाश्त नहीं करती, मैं बर्दाश्त नहीं करती। रात मेरे पास एक फ़ोन आया, बेचारी खातून कल्लन उनके यहाँ औलाद दी और औलाद दे के अब इमोशनली ब्लैकमेल कर रहे हैं। वो अजीब वहमी किस्म के ख़ानदान के लोग हैं, मैं जानता भी हूँ उनको, कि वो जनाब बच्ची को पहले घर नहीं जाने देते थे कि नज़र ना लग जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। औलाद हुई तो अपने बेटे के माँ ने कान भरे के ना जाने देना, कहीं नुकसान ना हो जाए। अब बेटा प्रेशर में आके वो मुझे बेचारी लड़की कहने लगी कि मुझे कहने लगा अगर जाना है तो मेरी बेटी को छोड़ जाओ और मुझसे तलाक लेके चले जाओ। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। अब ये कान कौन भर रहा है बेटे के? माएँ भर रही हैं, या माओं के कान कौन भरता है? वो बेटियां भर रही होती हैं भाभियों की तरफ से, भाइयों की तरफ से। तो घर का सुकून कौन बर्बाद करता है? कहीं ना कहीं घर के लोग ही कर रहे होते हैं कि घर को आग लगे घर के चराग से, घर के चराग ही घरों को जला देते हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, ये आयत जहन में रखें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, खुदा का खौफ करो, वकूलू कौलन सदीदा, हिकमत की बातें कहा करो, सच ना बोला करो, अकलमंदी से काम किया करो, ऐसी बातें किया करो जिससे घर जुड़े, जिससे माशरा जुड़े, ऐसी सच बातें भी ना किया करो जिससे माशरा टूट जाए। मैंने आपको बताया है ना अभी जो मैंने मिसाल दी थी कि बेटा जो है वो सूट लेके कोई सामान लेके खाना लेके अपनी बेगम के कमरे में चला जाता है, तो जो छोटी बहन अम्मी को बताती है, अब्बा को बता देखो खाना लेके वहाँ चला गया, तो बहन को, बहन का ये सच बोलना, अम्मा अब्बा को बताना, ये अम्मा अब्बा को तकलीफ़ देना है, ये फितना फसाद बपा करना है, ये उनके दिल और सीने को जलाना है, छलनी करना है, तो ये बहन कोई अच्छा काम नहीं कर रही, ये सच बोल के फितना फसाद का बीज डाल रही है। तो इसके अंदर ख्याल करें हमारी माएँ बहनें, हमारी ख़वातीन, कि हमने किस मौके पर क्या बात करनी है। मौका महल की बात जिसने करना सीख ली ना, उसने आधा दीन सीख लिया कि किस मौके पर क्या कहना है क्या नहीं कहना। तो इन्हीं बातों से हमारा घर टूटता है। तो ये आयत सूरह अहज़ाब में अल्लाह कह रहे हैं कि सीधी बात करना, और इनाम अल्लाह क्या देंगे, जिसने ये सीख लिया कि किस मौके पर क्या बात करनी है क्या नहीं करनी। औरतें भी ये बातें करती हैं कि जनाब खावन थका हारा घर आया, परेशानी में आया, अपनी बातें आराम कहानियाँ सुन, अपनी ज़रूरतें बताना शुरू कर दी। भाई आप ख्याल करें, थका हारा परेशान है, इस मौके पर तो कोई बात करना बम फोड़ने के बराबर है। खुद दावत देने वाली बात अपनी मियाँ को कि मुझ पर गुस्सा हो और मुझे वो पिटाई करें। तो समझदारी से काम लेना चाहिए, हिकमत जो है वो अल्लाह ताला ने हमें सिखाई है। तो जिसने हिकमत सीख ली अल्लाह क्या करेगा, अल्लाह वादा कर रहे हैं युस्लिह लकुम आमालकुम, अल्लाह कह रहे हैं मैं तुम्हारे सारे काम ठीक कर दूंगा, तुम्हें ठीक करने की ज़रूरत नहीं है, तुम हिकमत सीख लो, मौका महल पर बात करना सीख लो, मैं रब तुम्हारे काम ठीक कर दूंगा, मैं कर दूंगा, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, और क्या करूँगा, वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, हिकमत की बातों के करने में जो तुमसे छोड़े बहुत झूठ बोले गए होंगे, जो तुमने गड़बड़े किए होंगी, गुनाह किए होंगे, वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, मैं तुम्हारे उन गुनाहों को भी माफ़ कर दूँगा। कितनी बड़ी बात अल्लाह कह रहे हैं कि अगर हिकमत से काम लेते हुए, डिप्लोमेसी से काम लेते हुए तुमने घरों को बसाया, घरों को चलाया, खानदानों को जोड़ा, तो क्या करूँगा, मैं तुम्हारे सारे काम ठीक कर दूँगा। इसलिए कि जब खानदान जुड़ते हैं, घर चलते हैं, तो सुकून आता है, और जब घरों में सुकून आए तो दाल चटनी पे भी गुजारा हो जाता है, कारोबार में भी दिल लगता है, नौकरी में भी लड़के का दिल लगता है। लेकिन जब घरों में सुकून ना हो ना, तो फिर कारोबार भी नहीं चलते, नौकरियाँ भी सही से नहीं होती, मालिकान अपने मुलाज़िमों को निकाल देते हैं, लड़के समझते हैं हम पर किसी ने जादू करवा दिया, जादू वादू नहीं हुआ, वो घर की बेसुकूनी ने सारा काम तबाह बर्बाद कर दिया। तो अल्लाह कह रहे हैं कि घरों में सुकून होगा, तुम हिकमत के साथ चलोगे, मैं तुम्हारे सारे काम ठीक कर दूंगा, सारे काम, दीन के दुनिया के सारे काम, वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, और मैं तुम्हारे फिर जो छोटे मोटे तुमसे इस हिकमत अमली में गुनाह हुए होंगे उनको भी माफ़ कर दूँगा। अल्लाहु अकबर,
कितने अल्लाह मेहरबान है, हमारी ज़िंदगी दुनिया अच्छी बनाने के लिए कितनी सहूलतें हमें दे रहे हैं, कितनी सहूलतें दे रहे हैं। तो मैं आपसे भी गुजारिश करूँगा इन आयात को जहन में रख के अपनी ज़िंदगी को गुजारें। फिर आगे चलकर अल्लाह ताला ने कौम सबा वालों का जिक्र किया है कि ये कौम सबा के जो लोग थे ये बड़े अल्लाह ताला ने नेमतें दी थी, इनके बागात थे, इनके बागात में हर किस्म के फूल फल थे, नेमतें थी। ये खाली टोकरा सरों पर लेकर जाते थे तो इतने फल गिनते थे कि बग़ैर तोड़े वो सारा बाग और टोकरा भर जाया करता था, वो तोड़ने की ज़रूरत ही नहीं होती थी, बग़ैर तोड़े फलों से टोकरा भर जाता था। अगर कोई बीमार उनके बागों में जाता तो बागों की इतनी नेमतें थी और इतनी खुशगवार हवा और फिज़ा थी कि बीमार वैसे ठीक हो जाता था। किसको जुए पड़ी हुई जुएँ वहाँ जाके मर जाया करती थी। अल्लाह ताला ने उनके बड़े मज़े करवाए, लेकिन इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने अल्लाह की नाशुक्री की, अल्लाह की नेमतों के इजहार, अल्लाह की नेमतों को ज़ाया करना शुरू किया। तो अल्लाह ताला ने बदले में क्या किया, वह बदलनाहम भी जन्नतें जन्नतें ज़वात उकलिन, अल्लाह ताला ने इनके बागात को सैराब करने के लिए जो इन्होंने डैम बनाए हुए थे उन डैमों में अल्लाह ताला ने चूहों को भेज दिया, चूहों को, चूहों ने आहिस्ता आहिस्ता डैमों को तोड़ना कतरना शुरू किया और बड़े बड़े चूहों ने वो डैम कुतर कुतर के वो उसमें सुराख कर दिए, वो सारे पानी ने उनके सारे बागात को तबाह बर्बाद करके रख दिया। यूं नाशुक्री की सज़ा अल्लाह ने दुनिया में दे दी कि अल्लाह ताला ने उनको ख़त्म ही करके रख दिया। तो हमेशा देखें दुनिया में नाशुक्री की सज़ा मिलती है। जिन लोगों को अल्लाह ने नेमतें दी हो ना, किसी भी किस्म की, आवाज़ की नेमत है और लिबास की नेमत है, खाने पीने की नेमत है, सवारी की नेमत है, अच्छी औलाद की नेमत है, अच्छे खावन की नेमत है, अच्छी बीवियों की नेमत है, अच्छे माँ बाप की नेमत है, अच्छे मालिकों की नेमत है, अच्छे पड़ोसियों की नेमत है, याद रखें इन नेमतों की कदर करें। कदर का क्या मतलब, हर नेमत का हक अदा करें, खुशी में अल्लाह ताला के करीब होने की कोशिश करें, गमी में अल्लाह ताला से कुर्ब हासिल करने की कोशिश, नेमत का शुक्र अदा करें। नेमत का शुक्र करेंगे तो अल्लाह नेमत बढ़ाता है, और अगर नेमत की नाकदरी की अल्लाह नेमतों को छीन लेता है। ये अल्लाह हमें बता रहे हैं कि ऐसे ऐसे लोग भी थे, सिर्फ मेरा शुक्र नहीं किया, मैंने सबको तबाह बर्बाद करके रख दिया। तो जब अल्लाह उनको कर सकते हैं तो अल्लाह हमसे भी इंतकाम ले सकता है। तो याद रखें नेमतों में शुक्रगुजारी को अपना मामूल बना लें। फिर आगे चलकर सूरह फातिमा में अल्लाह ताला कह रहे हैं वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, क़यामत के दिन कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा, कोई किसी के गुनाहों का बोझ नहीं उठाएगा, हर किसी को अपने अपने गुनाह उठाने पड़ेंगे। वला यहमिलुन अस्क़ालहुम व अस्क़ालम मा अस्क़ालिम, हाँ गुमराह किस्म के लोग अपने बोझों के साथ और बोझ भी उठाएंगे। वो लोग जिन्होंने गलत रिवायतें जारी की, वो लोग जिन्होंने दुनिया में गलत रीतें जारी की, वो लोग जिन्होंने दुनिया के अंदर गलत चीज़ों को रिवाज दिया, वो अपने गुनाहों का बोझ भी उठाएंगे और अपने पीछे गुनाहों पर चलाने वालों का बोझ भी उठाएंगे। काबिल, उसने कत्ल की इब्तिदा की, अपने गुनाह का बोझ भी उठाएगा और क़यामत तक जितने कत्ल होंगे सारे उसके नामे आमाल में डाल दिए जाएंगे। जो लोग गाने गाकर लोगों को बेराह रवि का शिकार करते हैं और जित अपने गुनाह का बोझ भी उठाएंगे और जितने लोग क़यामत तक उनके गानों को सुनेंगे सबके गुनाहों का बोझ उन पर लाद दिया जाएगा। वो लोग जो बेहयाई के कल्चर को आम करते हैं और ऐसे ऐसे फैशन डिज़ाइन करते हैं जिससे बेहयाई फैले, जिससे माशरा तबाह हो, तो इसका गुनाह भी उठाएंगे और क़यामत तक उनके फैशन पर चलकर जितने लोग बेहयाई का इर्तिकाब करेंगे सबके गुनाह उन पर डाल दिए जाएंगे। ये तो होगा, लेकिन बाकी कोई किसी के गुनाह का बोझ उठाने को तैयार नहीं होगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस रोज़ एक बाप अपने बेटे से कहेगा कि तुम जानते हो मैं तुम्हारा कैसा शफीक मेहरबान बाप था, वो इकरार करेगा कि बेशक आपके एहसानात बेशुमार हैं और मेरे लिए आपने दुनिया में बड़ी तकलीफ़ें उठाई हैं। अब बाप कहेगा बेटा आज मैं ये तुम्हारा मोहताज हूँ,
अपनी नेकियों में से थोड़ी मुझे दे दो कि मेरी निजात हो जाए। बेटा कहेगा अब्बा जान आपने बहुत थोड़ी सी चीज़ तलब की है, मगर मैं क्या करूं, अगर मैं वो आपको दे दूं तो मेरा यही हाल हो जाएगा, इसलिए मैं मजबूर हूं, मैं आपको कोई नेकी नहीं दे सकता और आपका कोई गुना आज अपने कंधों पर नहीं डाल सकता। बाप बेटा ये कह के जवाब, फिर वो अपनी बीवी से कहेगा कि मैंने दुनिया में तुम पर सब कुछ कुर्बान कर दिया, मैं कोल्लू के बैल की तरह दिन रात तुम्हारी खिदमत के लिए सर्दी गर्मी नहीं देखता था, आज मुझे तुम्हारी थोड़ी सी नेकियों की ज़रूरत है, वो दे दो। बीवी कहेगी, वही जवाब देगी कि आज मैं मजबूर हूँ, आज मैं तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकती, आज मैं तुम्हारा कोई साथ नहीं दे सकती, ना अपनी नेकी तुम्हें दे सकती हूँ, ना तुम्हारा कोई गुना अपने दिल पर अपने ज़िम्मे ले सकती हूँ। तो ये है मतलब कि कोई किसी को नेकी नहीं देगा और कोई हशर के मैदान में किसी का गुनाह नहीं लेगा। लेकिन दुनिया में क्यों ही बुराइयाँ, वो वहाँ पर जो जिसका सबब बना लोगों के लिए परेशानियों का सबब बनेंगी। तो बहरहाल सूरह फातिर में अल्लाह ताला ने इन चीज़ों का जिक्र किया है, ये मैंने मोटी मोटी चीज़ें बता दी। आज फतेह मक्का है, फतेह मक्का के हवाले से मैं आपको एक चीज़ जिक्र अहम चीज़ जिक्र कर दूँ, बड़ी अहम बात जो है और अहम चीज़ें हैं वो मैं आपको जिक्र कर दूं, ताकि आपको पता तो चले कि ये अल्लाह ताला क्या अल्लाह के निज़ाम हैं। याद रखें कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ में एतदाल रखा है, अल्लाह ताला ने किसी चीज़ के अंदर भी इंतहा को पसंद नहीं किया, एतदाल रखा है, हर चीज़ में एतदाल है। बुराई के अंदर भी वो तो अल्लाह ने मना कर दिया, नेकियों में भी एतदाल है, नेकियों में भी। एक सहाबी ने सारी रात नमाज़ें पढ़ना शुरू कर दी, सारे दिन रोज़े रखना शुरू कर दिए, एक कुरान दिन का एक रात का मुकम्मल करना शुरू कर दिया, अल्लाह के नबी ने पाबंदी लगा दी, कहा तुम तीन दिन से पहले मुकम्मल नहीं करोगे, एक दिन रोज़ा रखोगे एक दिन छोड़ोगे, पाबंदी लगा दी, और रात को जागोगे नहीं, सारी रात आराम करोगे, घर वालों को भी हक दोगे, अपने जिस्म को भी हक दोगे, रात का एक हिस्सा जाग कर इबादत करोगे। अल्लाह ताला ने हद से ज़्यादा किसी नेकियों में भी पसंद नहीं किया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नेकियों में आगे बढ़ना चाहा, अल्लाह ने पाबंदियाँ लगा दी। मेरे नबी ने सारी रात जागना शुरू किया, अल्लाह ने आयतें उतार दी, या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअंदिर वरब्बक फकब्बिर, या अय्युहल मुज़म्मिल कुम मिल्लैल इल्ला क़लीला निस्फा अव इन्कुस मिन्हु क़लीला। सारी रात आपको जागने की इजाज़त नहीं है, आराम भी किया करें, आराम भी किया करें। मेरे नबी ने खर्च करना जब शुरू किया, सारा किया, अल्लाह ने आयत उतार दी, वला तबसुत यदका कुल्लल बस्ती फतकउद मलूमन महसूरा, इतना खर्च ना करें कि खाली हाथ हो जाएं, कुछ अपने लिए बचा के भी रखा करें, घर वालों के लिए भी कुछ छोड़ के रखा करें। पाबंदी लगा दी हद से ज़्यादा खर्च करने पर। मेरे नबी ने तबलीग करना शुरू की, लोगों को दावत देना शुरू की, इतनी दावत दी कि मेरे नबी के सीने से हंडिया के उबलने की तरह आवाज़ आने लगी, अल्लाह ने आयत उतार दी, फला तदब नफ्सुका अलैहिम हसरात लअल्लका बाखिउ नफ्सका अला अल्ला यकूनु मुमिनीन, आप अपने आप को इतना परेशान न करें, इतना तंग न करें कि आप जो है वो सीन आपका घुटने लगे, ये ईमान लेकर आते हैं नहीं आते आप फिक्र न करें, इन्नमा अलैकल बलाग, आपके ज़िम्मे दावत को पहुंचाना है, इनके सीनों में ईमान लाना नहीं है, ये लाएं ना लाएं आप इतने परेशान ना हो। अल्लाह के नबी ने पाबंदियाँ लगा दी, लेकिन एक मौका ऐसा है, एक मौका जहाँ अल्लाह ने कोई हदबंदी नहीं की, जहाँ लिमिट नहीं रखी, एक मौका ऐसा है, आप ज़रा एक सेकंड के लिए सोचें वो कौन सी जगह हो सकती है कि जहाँ पर अल्लाह ने हद बंदी, अपने जहनों को दौड़ाएं, कहाँ पे हो सकता है कि जहाँ पे कौन सी इबादत या कौन सा काम है जहाँ पे अल्लाह ने हद बंदी नहीं की, अल्लाह ने वहाँ पर एतदाल नहीं रखा, बल्कि मेरे नबी आगे बढ़ तो शाबाशियाँ दी। एक मौका है, वो क्या है, अच्छे अखलाक। अच्छे अखलाक वो वाहिद चीज़ हैं कि जिसके अपनाने के लिमिट और हद कोई नहीं, हद कोई नहीं। अल्लाह कह रहे हैं वहाँ अल्लाह के नबी ने अखलाक में आगे बढ़ना शुरू किया तो अल्लाह शाबाश दे रहे हैं, इन्नका लआला खुलुकिन अज़ीम, शाबाश मेरे नबी आप अच्छे अखलाक के आला दर्जे पर फाइज हो गए। अच्छे अखलाक के आला, अच्छे अखलाक वो चीज़ हैं
कि जिसकी हदबंदी कोई नहीं है। उसकी वजह क्या है कि अच्छे अखलाक दुनिया में सबसे ताकतवर हथियार हैं। अच्छे अखलाक वो करते हैं जो कुरान करीम नहीं कर सकता, अच्छे अखलाक वो करते हैं जो आसमान से मौजज़े उतरना नहीं कर सकते, अच्छे अखलाक वो काम करते हैं उनमें वो ताकत है जो आसमान के फरिश्तों में नहीं है, अच्छे अखलाक में वो ताकत है जो ज़मीन के संदर सीना चीर कर आकर दरख्त के बात करने में नहीं है, अच्छे अखलाक में वो ताकत है जो चांद के दो टुकड़ों के कर देने में नहीं है, अच्छे अखलाक में वो ताकत है जो भेड़ियों का अरबी जुबान के अंदर गुफ्तगू करने में नहीं है, अच्छे अखलाक में वो ताकत है जो मेरे नबी के उंगलियों से निकलते मौजज़ों में नहीं थी। वो ताकत अभी आपको मैं बताता हूँ कि उसमें इतनी ताकत कैसे आई। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह कि अल्लाह कह रहे हैं कि मखलूक मेरा कुंबा है और मुझे अपने कुंबे से बड़ा प्यार है और मुझे लोगों में सबसे ज़्यादा प्यारा हुआ जो मेरे कुंबे के साथ अच्छा हो। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि कल क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा आमाल के अंदर वज़नी चीज़ क्या होगी? तहज्जुदें, शब्बे कदरें, लैलतुल कदरें, बैतुल्ला के सामने खड़ा होकर रोना धोना नहीं, कोई इबादत नहीं वज़नी होगी। सबसे ज़्यादा वज़न इंसान के नामे आमाल में अल्लाह के नबी ने फरमाया अच्छे अखलाक का होगा। और अल्लाह के नबी कह रहे जानते हो कल क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा मेरे करीब कौन होगा? अच्छे अखलाक वाला। अच्छे अखलाक वाला, अच्छे अखलाक काम बड़ा मुश्किल है। अच्छे अखलाक है क्या? सबसे मुश्किल काम है। नमाज रोज़े तो बहुत आसान काम है, इसमें क्या लगता है? कुछ भी नहीं। क्या जाता है? कुछ भी नहीं। किस पर चोट पड़ती है? नफ्स पर कोई चोट नहीं पड़ती। अच्छे अखलाक बड़े मुश्किल हैं। अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं? अच्छे अखलाक है क्या? सिल मन कताक, सिल मन कताक, जो तुमसे तोड़े उसके साथ जोड़ो। सिल मन कताक, जो तुमसे तोड़े उसके साथ जोड़ो। तो तोड़ने वालों के साथ जोड़ना बड़ा मुश्किल काम होता है। दिल पे पत्थर रखने पड़ते हैं। जो ख़ानदान में हमसे हमारे भाई बहनें तोड़ देना, उनको जोड़ना बड़ा मुश्किल काम होता है। नहीं दिल करता, दिल नहीं मानता, तबीयत नहीं मानती, लेकिन उनसे जोड़ना ही अच्छे अखलाक है। मेरे नबी ने अपने सारे ख़ानदान वालों को साथ जोड़ लिया। उन्होंने क्या क्या नहीं किया था? सबके साथ जोड़ के रखी। वाफ़ु अम्मन ज़लमक, जो तुम पर जुल्म करो उसे माफ़ करो। जब हमारा बस चलता है ना, अपने जालिमों पर तो हम माफ़ नहीं करते, बड़ा मुश्किल होता है, बहुत बड़ा जिगरा करना पड़ता है। अल्लाह के नबी का जब बस चला फतह मक्का के मौके पर, सबको माफ़ कर दिया, सबको माफ़ कर दिया, सबको माफ़ कर दिया। बड़ा मुश्किल काम होता है। ये दूसरी खूबी अच्छा अखलाक की। तीसरी, अहसिन इला मन असा इलैक, जो तुम्हारे साथ बुरा करे उसके साथ अच्छा सलूक करो। बुरे करने वालों के साथ हम कहाँ अच्छा करते हैं? हम तो पत्थर का जवाब ईंट से देते हैं, हम तो उसको जलील और रुसवा जब हाथ आता है, मौका पड़ता है, कर देते हैं। अल्लाह क्या कह रहे हैं? अल्लाह के नबी अच्छे अखलाक क्या है? अहसिन इला मन असा इलैक, जो तुम्हारे साथ बुरा करो उसके साथ अच्छा करो। अबू सुफियान फतह मक्का के मौके पर, हर मौके पर अबू सुफियान अल्लाह के नबी के ख़िलाफ़ लश्कर लेकर आए। खंदक के मौके पर, अहद के मौके पर, हर मौके पर अल्लाह के नबी को कत्ल करने की कोशिश कर रही है। लेकिन यही नबी खुदा जब इनका हाथ पड़ा फतह मक्का के मौके पर, तो लोगों से क्या कह रहे हैं कि जो अबू सुफियान के घर में चला गया वो, उसको कोई कत्ल नहीं किया जाएगा, उसको पना है। अल्लाहु अकबर। कौन ऐसे करता है कि अपने साथ जुल्म ज्यादती करने वालों को इज्जतों से नवाजा जाए? अबू सुफियान के घर को इज्जत दी जा रही है। अबू सुफियान के घर में वही हिंदा हैं जिन्होंने अल्लाह के नबी को सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दी थी। अल्लाह के नबी के चचा का कलेजा चबा के, उनके आँख नाक कान काट के निकाल के, उसी घर को अल्लाह के नबी इज्जत दे रहे हैं। क्या कह रहे हैं? कि जो अबू सुफियान के घर में चला गया वो अमन से है, इज्जत में है, वह इज्जत में है, वो इज्जत में। तो अच्छे अखलाक बड़े मुश्किल काम हैं। कहाँ करते हैं हम कब किसको इज्जत देते हैं? जो हमारी बच्चियों को तलाक के दे दें, जो हमें रिश्ता देने से इनकार कर दे, जो हमारी मीरास खा जाए, जो कारोबार में हमारा नुकसान कर दे, जो हमारे बच्चों को बुरा भला कहें, हम कब उनको इज्जत देते हैं? हम तो हमेशा उनको जलील करने की कोशिशें करते हैं, कब इज्जत देते हैं?
तो इस वजह से ये काम बड़ा मुश्किल है, हर कोई नहीं कर सकता। तो अल्लाह ने इस काम के नताइज भी बहुत बड़े रखे हैं, इनाम भी बहुत बड़े रखे हैं, जो किसी और काम पे नहीं रखे, किसी और काम पे नहीं रखे। और अच्छे अखलाक फिर करते क्या हैं? मैंने अर्ज़ किया कि वो काम करते हैं कि जो मौजज़े भी नहीं करते। 8 हिजरी में मक्का फतह हो रहा है, 8 हिजरी में। 5 मिनट आपके और ज़्यादा लूँगा ताकि बात समझ में आ जाए। 13 साल अल्लाह के नबी ने मक्का मुकर्रमा में दावत दी है, दिन रात एक करके, दिन रात एक कर कर दावत दी है, दिन रात एक कर दी, कुर्बानियाँ, मुशक्क़तें। कितने लोग मुसलमान हुए? सिर्फ 150, 150 लोग। 2 साल के बाद बदर का वाक़या पेश आया, कितने लोग हो गए थे? 313 मर्द सहाबा मुसलमान, बाकी औरतें। और बदर के मौक़ों पर, अच्छा फिर उहद आ गया, फिर सुलह हुदैबिया के मौके के ऊपर 6,000 हैं, और जनाब फतह मक्का के मौके के ऊपर 10-12,000 हैं। 8 हिजरी तक कितने लोग थे? थोड़े से। और इन सालों में इन अरबों ने कौन कौन सा मौजज़ा नहीं देखा? इन्होंने मेरे नबी का हर मौजज़े को देखा, आसमान से फरिश्तों का उतरना देखा, लेकिन मुसलमान नहीं हुए। मेरे नबी के लिए दरख्त का सीना चीर के आना देखा, लेकिन मुसलमान नहीं हुए। मेरे नबी के उंगलियों से पानी का, दूध का निकलना देखा, मुसलमान नहीं हुए। मेरे नबी ने चाँद के 2 टुकड़े किए, मुसलमान नहीं हुए। मेरे नबी एक ही रात में बैतुल मक़दस से आसमानों की सैर व सयाहत करके आ गए, मुसलमान नहीं हुए। मेरे नबी के लिए ये भेड़ी आकर अरबी जुबान में गुफ्तगू कर रहे हैं, मुसलमान नहीं हुए। मेरे नबी के लिए बेशुमार मौजज़े और देखे, मुसलमान नहीं हुए। फतह मक्का के मौके के ऊपर, फतह मक्का के मौके के ऊपर जब आप अलैहिस्सलाम का हाथ पड़ गया और आप अलैहिस्सलाम के सामने सारे खड़े हुए हैं और ये कह रहे हैं कि आज हमारी खैर नहीं है, और आज हमने जो कुछ किया था, आज तो मुसलमान जो हमने हजरत सुमैया पर जुल्म ढाए थे उनका बदला लेंगे, जो यासिर को हमने शहीद किया था उसका इंतकाम लिया जाएगा, खब्बाब को जो कैलों पर लिटाया करते थे उसका बदला लिया जाएगा, बिलाल को जो गलियों में घसीटा करते थे उसका बदला लिया जाएगा, अबू फकीबा को सताने का बदला लेंगे। हम आज जो अपने रसूलुल्लाह के रास्ते में कांटे डाला करते थे, आज रसूलुल्लाह उनका बदला लेंगे। आज बिलाल की, बिलाल सुहैब, अम्मार और खुबैब के एक-एक दुख का बदला लिया जाएगा। आज जो हमने आप अलैहिस्सलाम की गर्दन में रस्सियाँ डाल के आपको घसीटा था उसका बदला लिया जाएगा। आज हम जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन पर ओझड़ी डालकर इनको सताया करते थे उसका बदला लिया जाएगा। आज ये सारे खड़े हैं, सारे मेरे नबी के हाथ में हैं, मेरे नबी का बस चल पड़ा, आसमान से फरिश्ते भी उतर रहे हैं, ज़मीन वाले भी सारी ताकतें मेरे नबी के साथ हैं, आज ये सब इख्तियार में हैं, सब सोच रहे आज हमारी खैर नहीं है, गिन गिन के ही हमसे बदले लेंगे, लेकिन कुर्बान जाए। आप अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? आप अलैहिस्सलाम ने कहा आज बदले का दिन नहीं है, अलयौम यौमुल मरहमा, आज तो रहम करने का दिन है, अलयौम यौमुल मलहमा नहीं है, इंतकाम का दिन नहीं है, आज तो रहम करने का दिन है। जाओ मैंने तुम सबको माफ़ कर दिया जो मेरे भाई यूसुफ ने कह के माफ़ किया था, जाओ मैं तुमसे कोई मुआखज़ा नहीं करता। इस एक बोल में इतनी ताकत थी, इस माफ़ी के एक बोल में इतनी ताकत थी, जो ताकत आसमान से फरिश्तों का उतरने में, चांद के 2 टुकड़े करने में, कुरान के मौजज़े में, भेड़ियों का अरबी में बात करने में, दरख्त का सीना चीर कर आने में नहीं थी, जो इस एक बोल में ताकत थी। ये सारे मौजज़े उनको कलमा नहीं पढ़ा सके, ये एक बोल सारे अरब को कलमा पढ़ा गया, इतनी ताकत थी। ये माफ़ी का एक बोल सारे अरब को मुसलमान कर दिया। तो इतनी ताकत होती है अच्छे अखलाक में, इतनी ताकत होती है माफ़ करने में, इतनी ताकत होती है। तो ये बड़ी ताकत है, और ये अल्लाह के नबी कह रहे हैं कि अल्लाह के यहाँ सबसे ज़्यादा नामे अमाल में वज़नी चीज़ अच्छे अखलाक होंगे। तो
तो इस वजह से मैंने अर्ज़ किया ये बड़ा मुश्किल काम है अच्छे अखलाक अपनाना। और बड़ों की बड़ी बातें, आपको मैंने वाक्य इफ़्क़ सुनाया था ना, वाक्य इफ़्क़ सुनाया था। और हज़रत आयशा पर जो तोहमत लगी है, तोहमत लगाने वालों में हज़रत आयशा के कज़न अबू बकर सिद्दीक के भांजे भी थे, जिनका सारा खर्च अबू बकर उठाया करते थे। कसम खा ली कि अपने भांजे पर खर्च नहीं करूँगा। अल्लाह ने आयत उतार दी, वला यअतली उलुल फ़ज़्ल मिनकुम वस्सअ। अबू बकर की शायन निशान नहीं है कैसे छोटे काम करें। तो अबू बकर ने उसके बाद क्या किया, अपने भांजे पर दुगना खर्च करना शुरू कर दिया। कौन करता है ऐसे कि अपनी बच्चियों पर तोहमत लगाने वालों को नवाजे। तोहमत लगाने वाला असल कौन था, अब्दुल्ला बिन अबी सुलूल, बदबख्त, इतना बदबख्त जो कहा करता था कि इसने अल्लाह के नबी के ख़िलाफ़ हर मौके पर साजिश की, लेकिन मेरे नबी ने इसके साथ क्या किया, जब ये मरा है तो अल्लाह के नबी अपना कमीज़ दे रहे हैं इसके कफन के लिए। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी इसकी नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए खड़े हो गए और कह रहे हैं कि 70 दफ़ा पढ़ानी पड़ जाए तो पढ़ा लूँगा। अल्लाहु अकबर। किस में इतना बड़ा जिगरा होता है कि अपने साथ इतने जुल्म ज्यादती करने वालों को इतना ऑनर देना, इतना एजाज देना। ये हैं अच्छे अखलाक, ये अच्छे अखलाक के अल्लाह ने झलकियाँ दिखाई हैं। तो अल्लाह करे हम में कोई इसका ज़र्रा पैदा हो जाए, अल्लाह करे हम में कोई इसका ज़र्रा पैदा हो जाए। तो बहरहाल ये थे फतह मक्का के मौके के ऊपर आप अलैहिस्सलाम आजिज़ी के साथ दाखिल हो रहे हैं, सबको माफ़ करने का ऐलान कर रहे हैं। और उस्मान बिन तलहा, उस्मान बिन तलहा ने कहा था ना, उस्मान बिन शैबा जो थे जिनके हाथ में बैतुल्ला की चाबियां थी और जिन्होंने अल्लाह के नबी को ज़माने जाहिलियत में बैतुल्ला दाखिले से मना कर दिया था, आज जब अल्लाह के नबी का बस चला, हज़रत अली कह रही हैं चाबियां मुझे दे दें, तो उस्मान बिन तलहा का नहीं पता, छुपते फिर रहे थे। अल्लाह के नबी ने चाबियाँ लेकर कहा, उस्मान वो दिन याद है जब तुम मुझे बैतुल्ला में नहीं जाने दे रहे थे और मैंने कहा था एक दिन चाबियाँ मेरे हाथ में आएँगी, लेकिन मैं आज ही चाबियां तुम्हें देता हूं, क़यामत तक ये चाबियां तुम्हारे खानदान में रहेंगी, कोई तुमसे नहीं ले सकेगा। ये होती है जब हाथ पड़े तो इज्जत दे दी जाए किसी को। आज तक चाबियां उनके हाथ में है, आज तक चाबियां उनके हाथ में है। और फिर अल्लाह के नबी ने जो फैसले किए हैं वो मैंने इख्तिसार के साथ आप लोगों को सुना दिए हैं। इंशाल्लाह फिर जब मौका मिला तो फतह मक्का के जो जो तफसीली वाक़ियात और चीज़ें पेश आई हैं इंशाल्लाह इनको फिर हम आपके सामने सुनाया करेंगे। बल्कि मेरी ये तमन्ना है और इंशाल्लाह नीयत है कि हम ईद के बाद 2-3 हफ्तों के बाद जब कोरोना के हालात ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह, तो हर हफ्ते या इतवार वो आपके मशवरे के साथ कि हम यहाँ पर इंशाल्लाह एक वर्कशॉप रखा करेंगे सिर्फ 1 घंटे की, 45 मिनट का बयान करके मसाइल ज़िक्र करके हम फिर उस पर तबसरा और सवाल जवाब कर लिया करेंगे। देखिए अभी तो आपको मैं मसाइल मैंने बताए नहीं है, अभी तो सिर्फ आपको ये कुरान का मज़ा चखाया है कि कुरान है क्या, कुरान में है क्या किया, आपको दरवाज़ा खोल के बताया है। इस दरवाज़े के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, ये अंदर पूरी लाइब्रेरी है, हमने उन लाइब्रेरियों से सबक हासिल करना है, किताबें पढ़ पढ़ के सीखना है। तो आपको तो सिर्फ ये इतने दिनों में हमने कुरान की चाशनी, कुरान है क्या, कुरान है कैसा सा, इसमें क्या क्या अहकाम हैं वो इशारे किए हैं, तफसील के साथ तो हम इस वक्त में बता ही नहीं सकते। तो जो तफसीली चीज़ें हैं वो इंशाल्लाह हम ईद के बाद ये सिलसिला जारी करके हर हफ्ते में प्रोग्राम करके वो मसाइल भी ज़िक्र किया करेंगे, रसूलुल्लाह की सीरत ज़िक्र करेंगे, आपका बचपन, जवानी, बुढ़ापा, सारे अहकाम इंशाल्लाह तफसील के साथ ज़िक्र कर देंगे। तो उसके लिए गुजारिश ये है कि आप मशवरा भी कर लें कि कौन सा दिन हम रखें, हफ्ते का रखें, इतवार का रखें, कौन सा दिन रखें, जो आप कहेंगे जिसमें आपके लिए आना आसान हो वो दिन रख कर इंशाल्लाह हम अपनी दीन को आगे बढ़ाएंगे, दीन सीखने की कोशिश करेंगे। एक तो ये गुजारिश थी, दूसरी आपसे ये गुजारिश है कि आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये मदरसा इदारा है और मदरसे जितने भी हैं वो लोगों के ताबुन से चलते हैं, अल्लाह के नबी के ज़माने से ही ऐसा है। अल्लाह के नबी भी सहाबा के ताबुन से उनका मदरसा चला करता था, सारी दुनिया में मदरसे ऐसे ही चलते हैं। तो मदरसे तो जो हैं, अगर मदरसों वाले खुद कमाई पर लग जाएँ तो जाहिर है फिर ये काम कैसे चलेंगे। मैं अल्हम्दुलिल्लाह खुद यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर, मैं ITU में प्रोफेसर हूँ,
लेकिन मैं वहाँ से छोड़ रहा हूँ। क्यों? कि वहाँ वक्त देने में, वहाँ बच्चों को असाइनमेंटें इतनी होती हैं, काम इतने होते हैं कि मेरे सारे अवामी काम मुतासिर हो जाते हैं। फिर लोगों से मैं मिल नहीं सकता, फिर मैं अपने दम वाला काम नहीं कर सकता, मसाइल नहीं बता सकता लोगों के लिए, फिर मैं बयानात के लिए नहीं जा सकता। हालांकि हमने तो पढ़ा इसीलिए कि अल्लाह करे हम लोगों के काम आए, अल्लाह हमसे अपने दीन की खिदमत ले ले। तो वहाँ हमें बड़ी अच्छी अच्छी तनख्वाहें मिलती हैं लाखों के रुपए में, लेकिन अल्लाह का फजल है हमने वो चीज़ें छोड़ी। क्यों? कि हम अपने दीन को संभालें, मदरसे चलाएं, हम मस्जिदों के अंदर काम करें। तो मदरसे तो आपको पता है फिर अवामी चंदे से चलते हैं, लोगों के सदकात से, ज़कात से, अतियात से, फितरानों से। लोग जो है फीसों की शक्ल में तआवुन करते हैं, जो फीसें नहीं देते बच्चे तो वो उनके फिर सदकात ज़कात में से उनकी फीसें पूरी करके मदरसों को चलाया जाता है। तो गुजारिश ये है कि मदरसों के साथ तआवुन करने में वो सदका जारिया भी है। आपका बैंक अकाउंट खुल गया, आपके पैसे से जिस बच्चे ने हिफ्ज़ किया, नाजरा किया, वो बच्चा जितनी तिलावत करेगा, वो आलिम बन के जितने खैर के काम करेगा, मुफ्ती बन के जितने खैर के काम करेगा, सब का सवाब आपको दिया जाएगा कि आपके पैसे से उसने इल्मे दीन हासिल किया है। आपका पैसा लगेगा, वो फिर जहाँ जहाँ लगेगा, जब तक इमारत पे लगा, चीज़ों पे लगा, वो जब तक बाकी आपको सवाब मिल रहा है, वहाँ जब तक कुरान और हदीस पढ़ी जा रही है आपको सवाब मिल रहा है। फिर आपका पैसा जो तुलबा पे लगेगा, आपने अल्लाह के नबी के मेहमानों की खिदमत की, तो अल्लाह के नबी के मेहमानों की खिदमत करने का सवाब अल्लाह आपको दे रहे हैं। तो बेशुमार फ़ायदे। और आज के दौर में जब सब मदरसों को ख़त्म करने में लगे हैं, प्रोपोगंडे साजिशों में लगे हैं, तो वो मदरसे जो काम कर रहे हैं वहाँ लगाने में तो दीन को बढ़ाने, दीन को ज़िंदा करने का सवाब अल्लाह आपको देंगे। और इसका अजर इतना है कि अल्लाह अकबर, बड़े फ़ज़ाइल इसके बारे में। तो गुजारिश ये है कि अपना तआवुन मदरसों के साथ जारी रखें। हमारा यह मदरसा है, यहाँ पे माशाल्लाह हमारे पास हिफ्ज़ व नाज़रा में 55 बच्चे हैं और मुख्तलिफ औकात में आने वाले, उनके वसाइल अखराजात हैं, वो उनमें से फीसें भी बाज देते हैं और बहुत सारे नहीं देते, लेकिन वो इतना नहीं है फीसों की शक्ल में कि मदरसा चल सके, सारे अखराजात पूरे हों। तो मदरसे अखराजात तो वो आप हजरात के सदकात, ज़कात, फितराने, इन चीज़ों से पूरे होते हैं, ताकि फिर हम अच्छा मदरसे को अच्छे से अच्छा बनाएँ, अच्छे असातिज़ा रखें, अच्छे से अच्छा काम लें। तो गुजारिश ये है कि अपने सदकात, ज़कात और अपने जीज़ोकारी को कहकर भी अपने आप इस मदरसे को जो है वो तरक्कियाँ दिलवाएं, ताकि अल्लाह करे हम बेहतर से बेहतरीन आप हजरात के लोगों की खिदमत कर सकें, और अल्लाह करे दीन की रौनक बाहर यहाँ से ऐसे ही जारी रहें। तो इसकी भी कोशिश कीजिएगा। बाकी अपने जो मसाइल वगैरह हैं वो जिक्र करते रहा करें इंशाल्लाह, ताकि उनका हम हल पेश करते रहा करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Please subscribe, like, share Mufti Sufyan.